نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وأولياء أمته والصالحين والعلماء العاملين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ صدق اللہ مولانا العظیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال الله تبارك وتعالى ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وقال تعالى ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وقال تعالى ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين صدق الله مولانا العظيم. معزز معتكفين ومعتكفات، جملہ مشائخ عظام، علماء کرام، اور وہ ہزارہا بندگان خدا اور عاشقان مصطفیٰ جو ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اور اس کے مبارک در سخاوت پر، در کرامت پر، در عطا پر سائل بن کے بیٹھے ہیں، خواتین بھی اور حضرات بھی، اور اللہ کے حضور اس کے فضل و کرم، اس کی بخشش و مغفرت، اس کی قربت و معرفت اور اس کی عطا و ثواب کی خیرات لینے کی آرزو رکھ کر اور کامل یقین کے ساتھ پورے 10 دن کے لیے اس کی دہلیز پہ آ بیٹھے، مبارکباد کے مستحق ہیں وہ سارے لوگ، وہ مرد اور وہ خواتین، وہ جوان بیٹے اور بیٹیاں، اور وہ بھائی اور بہنیں، اور بزرگ حضرات اور خواتین جنہیں اللہ رب العزت نے یہ سعادت عطا کی
और ये तौफीक मरहमत फरमाई और उन्हें इजाजत अता की कि वो उसके दरवाजे पर 10 दिन के लिए कयाम करें। और अल्लाह ताला वो सखी और वो करीम है और वो जवाद है कि जो उसके दरवाजे पर 10 दिन रात माह रमदान का पूरा आखिरी अशरा उसके हुजूर मंगता बन के बैठे वो उस साइल को खाली दामन वापस नहीं लौटाता। आवाज पहुंचाता आवाज। आज आशराए एतिकाफ की पहली रात है और ये 21वीं शब रमदान है। आज रात के मौजू पर गुफ्तगू शुरू करने से कबल दो बातें इब्तिदाअन अर्ज करना चाहता हूं। एक तो आप सबको तहरीक मिनहाजुल कुरान की इस मरकजी और आलमी एतिकाफ गाह पर खुशामदेद कहता हूं। आप लोग न सिर्फ मुल्क पाकिस्तान के तमाम सूबों और इलाकों और अतराफ व अकनाफ से आए हैं बल्कि दुनिया के तमाम बर्रे आजमों और दुनिया के तमाम खित्तों से कसीर तदाद में इस एतिकाफ में शरीक हुए। लोग बरतानिया और यूरोप के तमाम ममालिक से भी आए हैं, लोग नॉर्थ अमेरिका से आए हैं, मोतकफीन अफ्रीका के ममालिक से आए हैं, अलगरज मशरक़ व मगरब और अरब व अजम के तमाम खित्तों से अल्लाह के बंदे उसके हुजूर साइल बनकर उसकी बारगाह में 10 दिनों के लिए क़याम फरमा हैं, गोशा नशी हैं, दामन दराज हैं, तालिबान मुराद हैं और मुंतज़िरान करम व अता हैं। अल्लाह की इस तौफीक पर मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को यह तौफीक मरहमत न फरमाए और यह इजाजत खुसूसी अता न करे तो किसी को इस तरह जम कर 10 दिन उसके दरवाजे पर बैठना नसीब नहीं होता। यह नसीब की बात है। आप मोतकफीन हैं, मोतकफात हैं और मैं इन्हीं 10 दिनों में हसब मामूल आपकी खिदमत और आपकी नौकरी के लिए बैठा हूं, अल्लाह के दरवाजे के सायलों की नौकरी के लिए बैठा हूं, आपके जूते सीधे करने के लिए बैठा हूं, आपकी खिदमत के लिए बैठा हूं रात दिन। अल्लाह रब्बुल इज्जत इतनी बड़ी तादाद में जो हरमैन शरीफेन के बाद आलम इस्लाम का सबसे बड़ा एतिकाफ होता है लाहौर की सरजमीन पर, जिसे दुनिया शहर एतिकाफ कहती है, इसके इंतजाम और इंसराम पर मैं बतौर खास सदर तहरीक डॉक्टर रहीक अहमद अब्बासी और नाज़िम आला तहरीक मिनहाजुल कुरान मोहतरम शेख जाहिद फैयाज और उनकी पूरी टीम को और एतिकाफ के जुमला इंतजामिया को और एतिकाफ के इंतजामात के जुमला शोबों में जो लोग मसरूफ खिदमात हैं, हत्ता के मतबख सुबह शाम सहरी और इफ्तार का इंतजाम करने वाले अलहाज मोहम्मद सलीम साहब की टीम को, सिक्योरिटी की टीम को,
خواتین کی طرف انتظام کرنے والی ویمن لیگ کی ٹیم کو، یوتھ لیگ کی تنظیمات کو، ایم ایس ایم کی تنظیمات کو، منہاج القرآن کی تنظیمات کو، علماء کونسل کی تنظیمات کو، جامعہ منہاج القرآن کے طلبہ کو، طالبات کو، تحریک کے کارکنان کو، وابستگان کو، جو ہزارہا کی تعداد میں فقط انتظامات میں مصروف ہیں، انہیں بھی صمیم قلب سے مبارکباد دیتا ہوں۔ شدید گرمی کے موسم میں اتنا اعلی انتظام، یہ بھی اللہ رب العزت نے اپنے کرم سے آپ کو توفیق بخشی ہے، ورنہ یہ آپ سے زیادہ وسائل رکھنے والے لوگ دنیا میں تھے، کوئی اور کر لیتا۔ اس عظیم کرم کے لیے اللہ نے آپ کو منتخب کیا ہے، اور اللہ کے نیک بندوں کی جتنی بڑی تعداد اللہ کے ذکر کے لیے اور اللہ کی نعمتوں اور اس کی مخلوقات کے اور اس کے انعامات کے فکر کے لیے اور تزکیہ نفس کے لیے اور اصلاح احوال کے لیے اور تصحیح نیت کے لیے اور درستگی عمل کے لیے اور درستگی ظاہر و باطن کے لیے اور عبادت کے لیے، نوافل کے لیے، ذکر و فکر کے لیے، مجالس علم کے لیے، اتنی کثیر تعداد میں ہزار آ لوگ جب جمع ہو کے بیٹھتے ہیں تو ان سے کئی گنا زیادہ ملائکہ کو اللہ رب العزت اس مجلس میں نازل فرماتا ہے۔ لاکھوں کروڑوں لا تعداد ملائکہ آپ کے شانہ بشانہ ان مجالس ذکر اور محافل عبادت میں شریک ہیں اور ان مجالس علم میں شریک ہیں، اور وہ قدم قدم پر آپ کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے آمین کہہ رہے ہیں، اور زمین سے آسمان تک کی ساری فضا ملائکہ کے ساتھ مملو ہے، معمور ہے۔ یہ اللہ رب العزت نے خوشبختی آپ کے مقدر کی۔ اس موقع پر آخری بات، خطاب سے، باقاعدہ خطاب سے قبل میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اعتکاف کی نیت آپ کر چکے، اب سات نیتیں اعتکاف کی نیت کے ساتھ ان کا اضافہ کر لیں، سات نیتوں کا مزید اضافہ کر لیں۔ آپ غروب آفتاب سے قبل اعتکاف گاہ میں داخل ہوئے، اعتکاف کی نیت کر لی، اب میں آپ کو سات نیتیں اور بتا رہا ہوں، ان کا اضافہ کر لیجئے۔ ایک تو ان دس راتوں میں، نو راتوں میں، ایام اعتکاف اور لیالی اعتکاف میں تلاش لیلۃ القدر کی نیت کا اضافہ کر لیں کہ آقا علیہ السلام نے اعتکاف کے مقاصد میں اس کو شامل فرمایا کہ وہ لیلۃ القدر آپ کو نصیب ہو، اور یقیناً ہوگی چونکہ آپ دس کی دس راتیں جاگنے والے ہیں، یعنی غروب آفتاب سے نماز فجر تک ہر رات یہاں شب بیداری ہوتی ہے، آپ جاگتے ہیں، ایک لمحہ دس راتوں میں آپ کا سوتے نہیں گزرتا، سو ہر صورت آپ نے لیلۃ القدر پا لی۔ آپ کو لیلۃ القدر کی علامات و آثار کا علم ہو یا نہ ہو، جس نے لیلۃ القدر کو جاگ کے گزار لیا اس نے ہزار مہینوں کی افضل عبادت کا اجر پا لیا، اور آپ چونکہ ساری راتیں جاگ رہے ہیں اس لیے ہو نہیں سکتا کہ لیلۃ القدر سے محروم رہ جائیں، سو آپ لیلۃ القدر خیر من الف شہر اس اجر اور ثواب کے حامل ہو گئے، اس کی نیت کر لیں۔ اور اس کے ساتھ فراغت قلبی، تاکہ دل اللہ کے لیے کاملاً دنیا سے فارغ ہو جائے، اور عبادت الہی کی نیت کو تلاش لیلۃ القدر کے ساتھ شامل کر لیں۔
इसके बाद दूसरी नियत जिसका इजाफा कर लें, ज्यों ज्यों मैं आपको बताता जाऊं आप साथ ही साथ नियत करते चले जाएं उन्हीं कलिमात से। इधर रखो, दूसरी नियत तहसील इल्म नाफे, इसका इजाफा कर लें कि हम 10 रातों में इतिकाफ की दिनों और रातों में इल्म नाफे को हासिल करने भी आए हैं। वो इल्म नाफे जिसके हासिल करने की दुआ खुद ताजदार कायनात फरमाया करते थे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, के अल्लाह मैं तुझसे इल्म नाफे तलब करता हूं, उसका सवाल करता हूं। वो इल्म जो आपको आखिरत में नफा दे, जो रूहानी फैज का बायस बने, जिस इल्म से आपके दिलो दिमाग और रूह और कल्ब बातिन में ईमान के चराग रोशन हो जाएं, और जो इल्म आपको हिदायत यजदानी का सबब बन जाए। इस इल्म नाफे के हासिल करने की नियत कर लें। तीसरी नियत तसहीए नियत की करें कि 10 दिनों में हम सबक सीखेंगे कि हमारी नियतें दुरुस्त हो जाएं, हर अमल में नियत दुरुस्त हो जाए, हर इबादत में नियत दुरुस्त हो जाए। तलबा हैं तो तालिब इल्म के तौर पर हुसूल इल्म के बाप में उनकी नियत दुरुस्त हो जाए। रिज़्क़ हलाल कमाने वाला है तो उस जिद्दोजहद में नियत दुरुस्त हो जाए। अलगरज जो शख्स जो अमल जो इबादत जो फेल भी सर अंजाम देता है, अगर उसकी नियत उसमें अल्लाह के लिए खालिस हो जाए तो हर फेल और हर अमल इबादत बन जाता है। तो तसहीए नियत, ताकि हमारी नियतों से खराबी निकल जाए, नियतों में से दुनिया निकल जाए, नियतों में से अल्लाह के सिवा गैर की तलब निकल जाए और हमारी नियतें खालिसतन लिवजहिल्लाह हो जाएं। ये नियत कर लें। इसके साथ तज़किया नुफूस की नियत करें कि हमारे नुफूस पाक हो जाएं गलाजतों से, शहवतों से, बुरी ख्वाहिशों से, बुरे रुझानात से, हमारे नफ्स पाक और साफ हो जाएं। और इसके साथ आमालो अहवाल की इस्लाह की नियत कर लें कि हमारे आमाल दुरुस्त हो जाएं और हमारे अहवाल दुरुस्त हो जाएं, हमारे जाहिरी अमल भी बेहतर हो जाएं और हमारे बातनी हालात भी बेहतर हो जाएं। चौथी नियत जिसका इजाफा करें वो ये कि बारी ताला हम इन 10 दिनों में तेरे दरवाजे पर बैठे हैं, हमें फितने जमाना से आगाह फरमा। हम फितनों के दौर में दाखिल हो चुके हैं, हम फितनों के जमानों से गुजर रहे हैं, हमें आगाही हो जाए कि इस दौर के फितने क्या हैं और उन फितनों के नुकसानात क्या हैं और उनसे बच जाने की तदबीर क्या है। ये तदबीर सीखें इन 10 दिनों में, फितनों से आगाह हों और उनके नुकसानात से बचने की तदबीर सीखें। पांचवी नियत इसका इजाफा करें कि फिर ये जानकर 10 दिनों में बारी ताला हम अमर बिल मारूफ सीखने आए हैं और हम नहीं अनिल मुनकर सीखने आए हैं, क्योंकि तूने फरमाया कि मेरे महबूब की उम्मत सबसे बेहतरीन उम्मत है, इसलिए कि ये नेकी का हुक्म देने वाली उम्मत है और बुराई से मना करने वाली उम्मत है। हमें नेकी का हुक्म देने, नेकी को अपने मुआशरे में फैलाने और नेकी को बुलंद करने का तरीका सिखा, और बदी और बुराई से बचने और मुआशरे को बदी और बुराई से बचाने का तरीका सिखा। हमें ये जुर्रत दे कि हम नेकी का आलम बुलंद कर सकें और बदी के खिलाफ जिहाद कर सकें। इसकी तालीम और तरबियत के लिए आए। ये पांचवी नियत।
छठी नियत ये ऐड कर लें कि हम इतिकाफ के दिनों और रातों में हलाकात जिक्र व फिक्र में शामिल होने आए हैं और मजाले से इल्म में आए हैं। वो मजाले से इल्म और वो हलाकात जिक्र जिनमें लाखों करोड़ों मलाइका शरीक होते हैं और माला आला के अनवार उतरते हैं और मलाइका जाकर अल्लाह के हुजूर आपकी मजलिस व हलका की रिपोर्ट देते हैं और अल्लाह पाक इन हलाकात में बैठने वालों एक एक शख्स की बख्शिश का फरिश्तों के सामने ऐलान फरमा देता है। फरमाता है फरिश्तों आगाह हो जाओ, जिस मजलिस और हलाका के से तुम आए हो जहां लोग मेरी इबादत कर रहे थे, मेरे दीन के इल्म को सीख रहे थे, मेरा जिक्र कर रहे थे, मुझसे मोहब्बत कर रहे थे, आखिरत की फिक्र अपने अंदर पैदा कर रहे थे, मेरी नेमतों पर शुक्र बजा ला रहे थे, मेरी बंदगी सीख रहे थे, गवाह हो जाओ कि उस मजलिस में बैठे हुए हर शख्स को मैंने बख्श दिया। एक फरिश्ता खड़े होके कहता है कि बारी ताला तूने उन सबको बख्श दिया हजार हा को, मगर उनमें तो कोई शख्स एक ऐसा भी था जो खालिसतन उस मजलिस और हलका के लिए नहीं आया था, उन बैठने वालों के साथ उसे कोई अपना काम था, वो अपने काम की गरज से आया था, मगर वो चूंकि मजलिस में बैठे थे, हलका में बैठे थे, तेरा जिक्र सुन रहे थे, तेरे महबूब की बातें सुन रहे थे, तेरे दीन को सीख रहे थे, तो वो उस लम्हे उनके साथ बैठ गया। हालांकि वो तो गुनाहगार शख्स था, खताकार था, क्या उसको भी बख्श दिया? तो अल्लाह पाक फरमाते हैं तमाम मलाइका को गवाह हो जाओ, वो जो अपने धंधे के लिए उनसे मिलने आया था और उनकी संगत में कुछ लम्हे बैठ गया, मैंने उन्हें भी बख्श दिया, उसे भी बख्श दिया। क्योंकि ये मजलिस ऐसी मजलिस है कि इसका हर हम नशी बख्शा जाता है, महरूम कोई नहीं जाता। सो ऐसे हलाकात और मजालिस की नियत कर लें और सातवीं नियत इसका इजाफा कर लें कि हम इज्तिमाई तौर पर अजकार और दावात की बरकतों को हासिल करने आए हैं कि हजार हा लोगों में कई तेरे सालेह बंदे होंगे, कई शब जिंदादार होंगे, कई परहेजगार होंगे, कई बंदे ऐसे होंगे जिनसे तू मोहब्बत करता है, जिनकी दुआएं, जिनके उठे हुए हाथ तू रद्द नहीं करता, हम उनकी संगत में बैठकर तुझे याद करते हैं, तेरी इबादत करते हैं और दस दिन और रातें उनकी माइयत और उनकी रफाकत में गुजारते हैं। ये इज्तिमाई जिक्र इबादत और इज्तिमाई जिक्र दावत इसकी नियत कर लें तो जो नेमत आप में से अल्लाह के किसी भी नेक बंदे और मकबूल और बरगुजीदा बंदे को नसीब होगी उसके हिस्से से अल्लाह पाक आपको महरूम नहीं फरमाएगा। ये सात नियतें मैंने बयान की कि इन्हें इजाफा कर लें नियत एतिकाफ के साथ। अब हाजरीन मोहतरम, आज की पहली रात जो 21वीं रमजानुल मुबारक की रात है, इस रात की एक तारीखी अहमियत यह भी है कि ये मौलाए कायनात सैयदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की शहादत की रात है। इस रात सैयदना मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु करमल्लाहु वजहुल करीम आपने जाम शहादत नोश फरमाया, तो ये शबे शहादत सैयदना अली और सैयदना अली उल मुर्तजा को अलैहिस्सलाम, आपको आका अलैहिस्सलाम ने बाबे मदीनतुल इल्म करार दिया। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, और फरमाया अना मदीनतुल हिकमा
وَعَلِيٌّ بَابُهَا کہ میں علم اور حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. میرے علم و حکمت کے شہر کا دروازہ علی ہے. سو میں نے چاہا کہ آج کی رات ہم سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کا مبارک ذکر کریں گے, اور آج کی گفتگو ان کے اسم مبارک سے منسوب کریں گے, اور ذکر ہوگا ان کی نسبت سے علم کا, چونکہ وہ باب مدینۃ العلم ہیں, وہ علم مصطفیٰ کے شہر کے دروازے ہیں. چونکہ رات کو ذکر ہو رہا ہے ان کا بھی اور علم کا, تو میں سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی تعلیمات اور آپ کے اقوال و فرمودات موضوع علم پر بیان کروں گا, پھر ان کی تائید, تصریح اور تشریح احادیث نبوی سے بھی ساتھ کرتا چلا جاؤں گا, اور دیگر صحابہ کرام کے اقوال و فرمودات سے بھی کروں گا. ابتدا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد گرامی اور حدیث نبوی سے کرتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ما عبد اللہ بشیء افضل من فقہ فی دین. فرمایا کہ دین کا گہرا علم حاصل کرنا, میں نے سات نیتیں آپ کو بیان کی نا, ہم انشاءاللہ تعالی اعتکاف کی ساری راتوں میں ہر رات کا ایک ایک خطاب ان نیتوں کے ایک ایک موضوع کے حوالے سے کریں گے. ارشاد فرمایا کہ دین کا گہرا علم حاصل کرنا, دین کا تفقہ, دین کی فقہ, گہری سمجھ, دین کی معرفت, دین کا گہرا اور پختہ فہم حاصل کرنا, علم حاصل کرنا, فرمایا اس سے بڑی اللہ کی عبادت کوئی نہیں ہے. آپ اندازہ کیجئے, میری بہنیں اور بیٹیاں بھی توجہ سے سنیں, وہ ہزار ہا موتکفات, ان کا بھی ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے. فرمایا کہ اگر آپ دین کا علم اور دین کی معرفت اور دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنے پر محنت کریں, تو اس سے بڑھ کر اللہ کی عبادت کا کوئی عمل اس سے بڑھ کر افضل نہیں ہو سکتا. افضل ترین عبادت اللہ کی, اللہ کے دین کا علم حاصل کرنا. اور پھر ارشاد فرمایا, اسی حدیث کا حصہ ہے, وَلَا فَقِيْهٌ وَفِي رِوَایَةٍ فَقِيْهٌ وَاحِدٌ أَشَدُّ عَلَى الشَّيْطَانِ مِنْ أَلْفِ عَابِدٍ. اور فرمایا کہ اگر کسی شخص کو دین کی کامل معرفت, کامل فہم, کامل علم اور پختہ سمجھ نصیب ہو جائے, کوئی آدمی دین کے علم اور سمجھ میں پختگی پا لے, تو فرمایا وہ فقیر ایک ہزار عبادت گزاروں کے مقابلے میں شیطان پر زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوتا ہے. ایک ہزار عبادت گار جو عالم نہیں, فقی نہیں, جن کے پاس دین کا علم اور معرفت پختہ نہیں, مگر صائم الدہر ہیں, روز کا روزہ رکھنے والے, ساری رات قیام کرنے والے عبادت گزار ہیں, ہزار عبادت گزاروں سے بڑھ کر شیطان سے لڑنے والا, دفاع کرنے والا اپنے ایمان کا, شیطان سے مقابلہ کرنے والا, ایک دین کا کامل علم رکھنے والا زیادہ مضبوط ہوتا ہے. اور پھر ارشاد فرمایا, وَلِكُلِّ شَيْءٍ عِمَادٌ وَعِمَادُ هَذَا الدِّينِ الْفِقْهُ. ہر چیز کا کوئی نہ کوئی ستون ہوتا ہے, ہر عمارت کا
एक सुतून होता है जिस सुतून पर वो इमारत और उसकी छत खड़ी होती, और फरमाया दीन इस्लाम का सुतून इल्म है, दीन की समझ है, दीन की मारिफत है। जिसकी नियत मैंने कहा कि 10 दिनों के लिए नियत करें और दीन के तालिब इल्म बन के जाएं और उम्र भर दीन के इल्म की राह में मुसाफिर रहें। मिन्हाजुल कुरान मिन्हाज यूनिवर्सिटी के तलबा और जामिया इस्लामिया मिन्हाजुल कुरान के तलबा असातिज़ा, तहरीक के वाबस्ता उलमा, रोफाका, अराकीन और जुमला मुतवस्सिलीन और मुंतसिबीन, सुन लीजिए कि इल्म की अहमियत दीन में क्या है। फरमाया दीन का, दीन की इमारत का सुतून है। और फिर सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु आखिर में फरमाया लअन अजलिसा साअतन फअफकहा अहब्बु इलैया मिन अन उहयिया लैलतन इलल गदात, कि मैं एक मजलिस में एक लम्हा बैठकर एक मजलिस बैठूं और दीन का इल्म किसी आले में कामिल से सीखूं, दीन की मारिफत, दीन का सबक, दीन का फहम हासिल कर लूं, तो फरमाया खुदा की कसम शाम से लेकर सुबह तक सारी रात बैठकर इबादत करने से ज्यादा अफजल ही अमल है कि लम्हा बैठकर किसी की मजलिस में दीन को सीख लूं। लम्हा बैठकर किसी मजलिस में दीन को सीख लूं। और हजरत अबू जर गिफारी रजी अल्लाह ताला अनु वो रिवायत करते हैं कि मुझे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया काल काल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा जर लअन तखदुवा फतअल्लम आयतम मिन किताबिल्लाह खैरुल लका मिन अन तुसल्लिया मिअत रकअतिन। ए अबू जर सुन लो, तू अगर एक मजलिस में बैठ जाए, एक लम्हा कोई वक्त गुजारे और कुरान मजीद की एक आयत का माना, तफसीर, मफहूम, मुराद और उसका इल्म और फहम हासिल कर ले, कुरान मजीद की एक आयत का मजमून समझ ले, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरे लिए 100 रकअत नवाफिल पढ़ने से ज्यादा अफजल एक आयत का इल्म हासिल कर लेना। और फिर फरमाया वला अन तखदुवा फतअल्लम बाबम मिन अल इल्म खैरुम मिन अन तुसल्ली अल्फ रकअतिन। इब्ने माजा ने इसनाद हसन के साथ रिवायत किया कि आका अलैहि सलाम ने फरमाया वो था कुरान मजीद की एक आयत करीमा के माना और मफहूम का इल्म पा लेना, और फरमाया अगर तू ज्यादा वक्त लगाए और मजलिस में बैठकर इल्म दीन का एक बाब सीख ले, इल्म दीन का एक बाब सीख ले, एक चैप्टर सीख ले और उसे दिलो दिमाग में उतार ले, तो फरमाया इल्म दीन का एक बाब, एक चैप्टर सीख लेना 1000 रकअत नवाफिल अदा करने से बेहतर है। आप अंदाजा कर लें, मैं अपनी तहरीक के रूफका से आज की रात ये कहना चाहता हूं और हर एक मोतकिफ मर्द और औरत से कहना चाहता हूं, हर एक रफीक और हर एक तालिब इल्म से कहना चाहता हूं, इस सबक को पल्ले बांध लें कि इल्म दीन का एक बाब सीख लेना सही इल्म फहम और मारिफत के साथ, एक रात में अगर इतना काम कर लें तो 1000 रकअत खड़े होकर नफल पढ़ने से अफजल है। अगर आप 10 की 10 रातें हर एक रात में इल्म का एक एक बाब सीखते रहें तो गोया आपने 10 रातों में एतिकाफ के दौरान 10000 रकअत नवाफिल अदा कर लिए, 10 रातों में 10000 नवाफिल अदा किए। और अगर ये मामूल जिंदगी भर बना लें, हर रात 1 घंटा कुरान मजीद को खोलें, उसका तर्जमा इरफानुल कुरान को पढ़ें,
तफसीर कुरान को पढ़ें, हदीस पाक को पढ़ें, अल मिनहाज सरी का सबक लें, मिशकात शरीफ का सबक लें, बुखारी मुस्लिम का सबक लें, आइमा दीन की कुतुब से दीन को सीखें, हदीस नबवी के बाप को सीखें। एक घंटा हर एक रात वक्फ करें इल्म का एक बाप पढ़ने में, तो मरते दम तक हर रात आपके नामे आमाल में 1000 नवाफिल अदा करना लिखा जाएगा। बोलिए आपको यह सौदा मंजूर है या नहीं, तय करें अपनी जिंदगी के लिए बात। 1.5 घंटा हर रात लगाएं और दीन मुहम्मदी के इल्म का एक बाप सीख कर सोएं तन्हाई में यकसुई के साथ। अल्लाह पाक उसी शब्द आपके नामे अमाल में 1000 रकत नवाफिल का सवाब लिखेगा। और अगर हर रात पूरी उम्र करते रहें तो मरते दम तक यह लिखा जाएगा गोया आपने जिंदगी भर हर रात 1000 नवाफिल अदा किए। इससे बढ़कर फजीलत की और क्या शय हो सकती। इस फजीलत को जहन नशीन कर लें। आइए अब सैयदना मौला अली अल मुर्तजा करम अल्लाह वजहुल करीम उनकी तालीम की तरफ आते हैं। इमाम अबू नुएम ने हिलियतुल औलिया में रिवायत किया और तबकातुल असफिया में, और इमाम इब्ने असाकिर ने अत्तारीख में, और इमाम गजाली ने अल एहयान में, और इमाम हिंदी ने कंजुल आमाल कंजुल उम्माल में। ये अहले सुन्नत की कुतुब हदीस और कुतुब सीर और तारीख। इस तरह अहले तशय्यो की कुतुब में भी यही रिवायत, दोनों सिमत मुश्तरक तौर पे आई। सैयदना अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अनु के शागिर्दों में और आपके गुलामों में और जानिसारों में और खादिमों में एक वफादार खादिम थे जिनका नाम था कुमैल बिन जियाद। वो फरमाते हैं हजरत कुमैल बिन जियाद, कुमैल बिन जियाद नखई, कि हजरत अली ने एक रोज मेरा हाथ पकड़ा और मुझे जंगल की तरफ ले गए। जब हम जंगल में दाखिल हो गए तो आप बैठ गए, मैं भी बैठ गया। आपने एक लंबा सांस लिया और लंबा सांस लेकर हसरत भरा सांस फिर फरमाने लगे, या कुमैल अलकुलूब औ अयतुन फखैरुहा औ आहा। ए कुमैल, दिल बर्तनों की तरह होते हैं, गौर से एक एक लफ्ज पे तवज्जो कीजिए। वो हस्ती जिनको आका अलैहिस्सलाम ने अपने इल्म व हिकमत के शहर का दरवाजा करार दिया, और ये कलिमा किसी और के लिए नहीं फरमाया, उसके इल्म व हिकमत का आलम क्या और उनकी तालीम की अजमत क्या है। फरमाते हैं कुमैल, दिलों की मिसाल ऐसे है जैसे बर्तन हूं, और बेहतरीन दिल वाला वो शख्स है जिसके अंदर दीन का फहम समझ बूझ शऊर और मारिफत ज्यादा हो, वो बेहतरीन दिल है उसका। फिर आप फरमाने लगे, अकूल लका अन्नास व सलासा, ए कुमैल मैं तुम्हें ये बात बताता हूं, इसे याद रखना कि लोग 3 किस्मों के होते हैं। फआलिमुन रब्बानीयुन व मुतअल्लिमुन अला सबील नजातिन व हमाजुन रआउन अतबा ओ कुल्ले ना एक यमीलू नमा कुल्ले री।
लोग तीन किस्मों के होते हैं। फरमाया एक शख्स तो वो है जो आलिम रब्बानी है, जिसका सीना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने इल्म के लिए खोल दिया है। अफमन शरहल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम फहुवा अला नूर मिन रब्बे, जिसका सीना अल्लाह ताला इस्लाम के लिए खोल देता है वो अल्लाह की तरफ से नूर पर फायज होता है। वो आलिम रब्बानी जिस पर फिर मालाए आला के असरार का इल्का होता है, जिसके ऊपर इल्म और शऊर और आगाही और मारिफत के लिए आसमान और लामकान के दरवाजे खोल दिए जाता है और अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी बारगाह से उलूम और मारिफ और मवाहिब इल्का फरमाता है, उससे पर्दे उठा दिए जाते हैं, अंधेरे दूर कर दिए जाते हैं, कुरान उसके लिए नातिक हो जाता है। वो जब कुरान की तिलावत करता है तो कुरान के अल्फाज उससे हम कलाम होते हैं, कुरान के अल्फाज उसे पैगाम देते हैं, फिर कुरान की मारिफत और उलूम की वादियों में वो सैर करता है। और उसे दुनिया और आखिरत के राजों से आगाह कर दिया जाता है। ये तो आलिम रब्बानी है। फरमाया कुछ लोग, थोड़े लोग ऐसे होते हैं जिनका दर्जा आलिम रब्बानी का है। फरमाया उसके बाद दूसरी किस्म ऐसे लोगों की है जो इल्म के तालिब हैं, तालिब इल्म हैं, तालिबुल इल्म, मगर वो निजात के रास्ते की तलब करने वाले हैं, फकत निजात चाहते हैं, बख्शिश चाहते हैं, दोजख से छुटकारा चाहते हैं, जन्नत चाहते हैं, इससे बढ़कर इल्म से उनकी कोई और गरज नहीं होती, इससे ऊपर उनका कोई और मकसद नहीं होता, फकत वो हलाकत से बचना चाहते हैं, निजात का रास्ता चाहते हैं, इसलिए इल्म की तलाश करते हैं। और फरमाया तीसरी किस्म ऐसे लोगों की है और ऐसे तालिबान इल्म की है, वो कमजोर लोग होते हैं और उनकी कमजोरी यह है कि हर चीखने वाले के पीछे लग जाते हैं। जो बुलंद आवाज से चीखता है, दहाड़ता है, यानी हर खतीब हर मुकर्रर उसके पीछे लग जाते हैं, जिधर की हवा चलती है उसी रुख पे चल पड़ते हैं, जिधर शोर शराबा हंगामा सुनते हैं लोगों का बस उसी से मुतासर होकर उनकी पैरवी करने लग जाते हैं। उनके पास ना अपनी मारिफत होती है, ना अक्ल होता है, ना फहम होता है, ना दानाई होती है, ना पुख्तगी होती है, ना इस्तिकामत होती है, वो कटे पत्तों की तरह हवा के साथ उड़ते फिरते रहते हैं। फरमाया ऐसे लोगों को ना अक्ल का नूर नसीब होता है और ना दीन के किसी मजबूत रुकन की पनाह नसीब होती है, ये लोग महरूम रहते हैं। इसके बाद आपने इरशाद फरमाया ऐ कुमैल, अगर तुझे कोई आलिम रब्बानी मिल जाए, सुभान अल्लाह, फरमाया तीनों किस्मों के लोगों की पहचान कर, माहौल जैसा, हवा जैसी हो, जैसा हंगामा खड़ा हो जाए, उस हंगामे की रौ में बहने वालों से बच के तुझे तबाही और हलाकत का शिकार कर देंगे। और इल्म का मकसूद फकत निजात न रख, दोजख से बचने से ऊपर भी बड़ी बड़ी मंजिलें हैं। इल्म तुझे निजात से आगे भी बड़ी मंजिलों तक ले जाना चाहता है। सो ये दो किस्मों के लोग तुझे उस मंजिल तक नहीं पहुंचा सकेंगे। उस मंजिल पर जाना है जहां तुम्हें अल्लाह की मारिफत नसीब हो,
अल्लाह की कुर्बत नसीब हो, अल्लाह की रजा नसीब हो, अल्लाह की अता नसीब हो, जहां तेरे आमाल बदल जाएं, तेरे अहवाल बदल जाएं, तेरे जौक बदल जाएं, तेरी जिंदगी के अंग और ढंग बदल जाएं, तेरे शबो रोज की कैफियत बदल जाएं, तेरी तरजीहात बदल जाएं, तेरी नियतें बदल जाएं। अगर तेरे अंदर इनकलाब आ जाए और तू फर्श पे चलने वाला हो मगर अर्श पे रहना वाला बन जाए, अगर चाहता है कि तू ऐसा बने तो फिर किसी आलम रब्बानी को तलाश कर। हवा की रुख पे चलने वालों के पीछे न चल, चीखने धाड़ने वालों के पीछे न चल, आलम रब्बानी की तलाश कर। और फरमाया अगर आलम रब्बानी मिल जाए तो उससे मोहब्बत कर। ये मौला अली अल मुर्तजा कहते हैं, ए कुमैल आलम रब्बानी से मोहब्बत कर, चूंकि उस आलम रब्बानी से मोहब्बत करने का नाम ही दीन है। उस आलम रब्बानी से मोहब्बत करने का नाम दीन है जिसे इख्तियार किया जाता है, क्योंकि वो आलम रब्बानी ये वो है कि आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम ने पूछा अय्यो जुलसाइना खैर, आका किसकी मजलिस में बैठा करें। और एक रोज आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हल उनब्बे हुकुम बिखियारकुम, आलम रब्बानी की बात हो रही है, जो तुम में बेहतर लोग हैं उनकी खबर न दूं। अर्ज किया आका दें, फरमाया खियारुकुमुल्लज़ीन इज़ा रुऊ ज़ुकिरल्लाह, अच्छे लोगों की पहचान यह है कि उनके चेहरों को देखो तो खुदा याद आ जाए। यह खियारे उम्मत की पहचान है, ये खियार उम्मत की पहचान है। यहां एक लतीफ बात आपसे कह दूं, अल्लाह पाक हमारी तरह चेहरे से पाक है, ना उसका हमारी तरह का चेहरा और ना किसी ने उसका चेहरा देखा। हां कयामत के दिन जिन्होंने उससे मोहब्बत का रिश्ता जोड़ लिया होगा और जो उसके दीदार के लिए उम्र भर तरसते रहे होंगे और जो उसकी मोहब्बत में रातों को जागते रहे होंगे और जो रब की रजा पर जिंदगी की हर शय को कुर्बान कर देने वाले होंगे, जब कयामत का दिन आएगा वो मोमिन जमात दर जमात खड़े होंगे। सही मुस्लिम बुखारी और मुस्लिम की हदीस है सही, वो अहले ईमान अल्लाह के दीदार के तलबगार, अल्लाह की रजा के तलबगार, अल्लाह की मोहब्बत के तलबगार, उसके चेहरे को तकने की आरजू रखने वाले कयामत के दिन खड़े होंगे। अचानक ऊपर से आवाज सुनाई देगी अस्सलामु अलैकुम, आका के उम्मती खड़े हैं मोमिन, हिसाबो किताब का दिन है, सोच रहे हैं कि हिसाबो किताब होगा। अचानक ऊपर से आवाज आएगी अस्सलामु अलैकुम, वो यक लख दंग रह जाते हैं, आलम हैरत में, आलम इस्तेजाब में, आका के उम्मती मोहब्बत वाला ईमान रखने वाले, अदब वाला ईमान रखने वाले, सिद्क और इखलास वाला ईमान रखने वाले, जिन्होंने दीन को तमाशा नहीं बनाया। तालिब इल्मों, हम सब तालिब इल्म में सुनो, जिन्होंने जिंदगी को तमाशा नहीं बनाया वो दंग होकर ऊपर देखेंगे कि आज कयामत के दिन ऊपर से किसने हमें सलाम किया है। जब चेहरे ऊपर उठाएंगे तो वो एक नूर देखेंगे, खूबसूरत चेहरा जो उसी की शान के लायक होगा, जिसे न बयान किया जा सकता है न समझा जा सकता। उस नूर से आवाज आएगी, वो ताज्जुब से पूछेंगे सलाम करने वाले तू कौन है,
जवाब आएगा ना रब्बुकुम, मैं तुम्हारा रब हूं, जिसके मुखड़े को तकने के लिए उम्र भर तरसते रहे हो। पर्दे उठा दिए जाएंगे, हुक्म होगा मलाइका को पर्दे उठा दो। फयन्ज़ुरु इलैहिम वयन्ज़ुरूना इलैह, वो अल्लाह का मुखड़ा तकने लग जाएंगे और अल्लाह उनकी आंखों में आंखें डालकर उनको तकने लग जाएगा। अब मैं एक खास बात समझाना चाहता हूं, वो ये कि कयामत के दिन तो अल्लाह पाक अपना चेहरा अपनी शान के लायक अहले ईमान को दिखाएगा, मगर दुनिया में कोई नहीं देख सकता। दुनिया में मूसा अलैहिस्सलाम ने भी तकने की आरजू की, रब्बे अरेनी, जवाब आया लन तरानी, मौला मुझे अपना मुखड़ा दिखा, जवाब आया मूसा तू नहीं देख सकता, दुनिया में कोई तक नहीं सकता। तो दुनिया में तो आज ना अल्लाह का चेहरा कोई देख सकता है, वो चेहरे से पाक, और ना हम आकाए दो जहां का चेहरा अनवर अपनी जाहिरी आंखों से तक सकते हैं। वो तकने वाले जो थे गुजर गए खुश नसीब, वो अबू बकर उमर खुश नसीब गुजर गए, वो उस्मान व अली गुजर गए, वो सलमान व बिलाल गुजर गए, जो चेहरा मुस्तफा तकते थे। हम तो चेहरा मुस्तफा को तकने से भी महरूम और चेहरा खुदा भी न तक सकते हैं, वो चेहरे से पाक। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक सबील बना दी, फरमाया आका ने खियारुकुम इज़ा रुऊ ज़ुकर अल्लाह, लोगो मेरा चेहरा तो नहीं तक सकते मगर मेरे हुस्न के और मेरे नूर की एक झलक देखना चाहते हो तो मेरे दोस्तों को वलियों को देखो, आलमे रब्बानी के चेहरे को देखो, तुम्हें मेरे हुस्न की झलक नसीब हो जाएगी। फरमाया जिनको देखना तुम्हें अल्लाह की याद दिला दे, जिनकी बातें सुनना तुम्हारे इल्म और हिकमत में इजाफा कर दे, और जिनकी सोहबत में बैठना तुम्हें आखरत के और दीन के करीब कर दे। फरमाया जिसमें ये तीन अलामतें देखो वो आलम रब्बानी है। मौला अली ने फरमाया कुमैल आलम रब्बानी मिल जाए तो उससे मोहब्बत कर, क्योंकि आलम रब्बानी से मोहब्बत करना दीन है। फिर आपने फरमाया इल्म आलम की जिंदगी में उसकी इताअत का बायस बनता है, लोग आलम रब्बानी की उसकी जिंदगी में उसकी पैरवी करते हैं, और आलम रब्बानी की वफात के बाद फिर भी इल्म लाखों करोड़ों लोगों की हिदायत का बायस बनता रहता है, उसका फैज नहीं मरता। ए कुमैल माल खत्म हो जाता है और इल्म रब्बानी खत्म नहीं होता। माल की तैयार की हुई सनअतें खत्म हो जाती हैं और इल्म की सनअत कभी खत्म नहीं होती। माल जमा करने वाले अपनी जिंदगी में हलाक हो गए, माल ने उन्हें हलाक कर दिया, और इल्म रब्बानी रखने वाले वफात पाकर भी कब्रों में जिंदा रहते हैं और उनके चेहरे उनकी वफात के बाद भी लोगों के दिलों के आईने में मुर्तसिम रहते हैं। जब ये बात कर चुके मौला अली अल मुर्तजा तो आपने इरशाद फरमाया इन्ना हा होना व अशारा बियदे ही इला सदरे ही इल्मा। मौला अली शेर खुदा ने फरमाया कि ए कुमैल याद रखो यहां
और यहां कहकर उंगली अपने सीने पे रख दी। मौला अली शेर खुदा ने अपने कल्बे अथर पर सीने पे उंगली रख दी और सीने की तरफ इशारा करते हुए का फरमाया, कुमेल यहां ये जो सीना देख रहे हो, यहां इल्म रब्बानी ठाठे मारते हुए समंदरों की तरह मौजज़ा है। फरमाया बे इंतहा इल्म है मगर ठंडा सांस लेकर मौला अली उस जमाने में फरमाने लगे, कुमेल मगर काश मैं ये इल्म देना चाहता हूं लोगों को मगर इसके सच्चे हामिल नहीं मिलते। किन को दूं? इसके हामिल नहीं मिलते जो इस इल्म की अमानत को संभाल सकें। फरमाया हां कुछ लोग इस इल्म को हासिल करने के शौकीन हैं। ये बातें सुनने वाली हैं बाबे मदीनतुल इल्म की बातें हैं। फरमाया कुछ लोग इस इल्म को हासिल करने का शौक रखते हैं मगर मैं उनके हालात से मुतमइन नहीं। क्यों? ये दीन और इल्म को दुनिया कमाने का आला बनाना चाहते हैं, ये दीन के नाम पर दुनिया कमाना चाहते हैं, ये इल्म के नाम पर बजाय आखिरत के दुनिया कमाते हैं। और फिर वो खुदा की नेमतें और इल्म को लोगों पर जिताकर अपनी बढ़ाई साबित करना चाहते हैं। और अहले हक पर अपनी बर्तरी साबित करना चाहते हैं इल्म के दलाइल के जरिए। फरमाया इस वास्ते मैं उन्हें इल्म का हकदार नहीं समझता कि अपने सीने से अमानत इल्म निकाल के उन्हें मुंतकिल कर दूं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हक को चाहने वाले हैं, हक के परिस्तार हैं, हक के तलबगार हैं मगर उनके दिलो दिमाग में बसीरत नहीं कि मेरी बातों की कदर व कीमत को जान सकें। और फरमाया कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बेबसीरत हैं, अगर उनके अंदर इल्म में एक शुबा शक पैदा हो गया तो बदगुमानी की चिंगारियां भड़क उठेंगी, इस इल्म को संभालने के काबिल उनके दिल नहीं। फिर कुछ लोग ऐसे हैं जो इल्म मांगते हैं मगर वो लज्जतों में पड़े हुए हैं। नौजवानों, मेरे बेटों बेटियों, तलबा रुफका, तवज्जो से सुनो, सरता पा कान बन के सुनो। मौला अली फरमाते हैं कुछ लोग इल्म के तालिब हैं मगर वो लज्जतें छोड़ने को तैयार नहीं। दुनियावी लज्जत और इल्म मारिफत एक दिल में जमा नहीं हो सकते। अगर चाहते हो ए मिनहाजुल कुरान के तलबा, ए तहरीक मिनहाजुल कुरान के रोफाका, ए तरबियत के लिए एतिकाफ गाह में आने वालों, हमसे ताल्लुक रखने वालों और आका की पूरी उम्मत में हुजूर के कलमा गो लोगों, सब दूर तक सुन लो, चाहते हो कि इल्म दीन का नूर नसीब हो, तुम इल्म की अमानत के हकदार बन सको और इल्म मारिफत का असल फैज पा सको तो दुनिया की लज्जतों से तौबा करना होगा और ख्वाहिशात नफ्स से तौबा करना होगी और मालो दौलत की जखीरा अंदोजी के ध्यान से तौबा करनी होगी। ये मौला अली अल मुर्तजा ने तीन चीजें बयान की कि लज्जत दुनिया की चाहो और इल्म का फैज चाहो, एक दिल के संदूक में दो लज्जतें जमा नहीं होती। लोगों तुम्हें क्या खबर, अगर इल्म सही और इल्म नाफे मिल जाए तो खुदा की कसम वो तुम्हें मुस्तफा की सोहबत में बैठाता है। इल्म नाफे आलिम रब्बानी को खुदा की सोहबत में बिठाता है, इल्म नाफे आलिम रब्बानी को जिब्राइल की सोहबत में बिठाता है, माला आला पे पहुंचाता है,
इल्म नाफे का अगर नूर मिल जाए तो उसकी लज्जत वो है कि दुनिया और माफिया से बंदा बेनियाज हो जाता है, वो और ही वादियों में बागात में चला जाता है और ही तरह के चश्मों से पीता है। लिहाजा इल्म नाफे की लज्जतें और नफ्स और दुनिया की हराम लज्जतें एक दिल में अल्लाह जमा नहीं करता। अगर इल्म नाफे का तालिब बनना है तो जिंदगी को लज्जतों से पाक करना होगा और मुशक्कतों और रियाजतों से प्यार करना होगा। मौला अली ने फरमाया ये दोनों किस्म के लोग, लज्जतें चाहने वाले और इल्म के जरिए दुनिया कमाने वाले, ये दोनों दीन के दाई नहीं बन सकते, ये दीन की सच्ची दावत के काबिल नहीं हो सकते। फरमाया कुमैल मेरी बात सुन लो, ऐसे लोग अगर इल्म हासिल कर लें तो उनकी मिसाल ऐसे ही है जैसे खेतों में चरने वाले जानवर होते हैं, चारा बहुत खाते हैं मगर मारिफत से खाली रहते हैं। और ऐसे लोग जब इल्म के को थामते तो उनके साथ इल्म मर जाता है, इल्म दुनिया से उठ जाता है उनके साथ ही। यही वजह है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो वक्त आएगा जब इल्म दुनिया से उठा लिया जाएगा। बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस, हजरत अनस बिन मालिक, अब्दुल्ला बिन अमर और कई सहाबा से मरवी, फरमाया वो वक्त आएगा कि जब इल्म ना हकदारों के पास चला जाए, इल्म की अमानत दुनिया परस्तों के पास और लज्जत परस्तों के पास और शहवत परस्तों के पास और दुनिया की जाह और मनसब परस्तों के पास और नफ्स परस्तों के पास चली जाए तो इल्म उठा लिया जाता है। आका ने फरमाया कि अल्लाह ताला इल्म को उठा लेगा मगर ऐसे नहीं कि बंदों के सीनों से खींच कर निकाल ले, नहीं, फरमाया ऐसे उठाएगा कि इल्म के सही वारिस उलमाए रब्बानीयीन, इल्म की अमानत को संभालने वाले एक एक करके दुनिया से उठते जाएंगे और उलमाए रब्बानीयीन के उठने के साथ रफ्ता रफ्ता इल्म दुनिया से उठता जाएगा। लोगों बहुत कम चराग रह गए, दुनिया में अंधेरा छाने वाला है। इल्म उलमाए रब्बानीयीन के साथ उठता जाएगा और फरमाया फिर क्या होगा, जब कोई भी आलिम रब्बानी नहीं बचेगा तो इत्ताखज़न नासु रुऊसन जुहालन, तो लोग फिर जाहिल लोगों को अपना मुफ्ती, अपना आलिम, अपना मुक्तदा, अपना पेशवा बना लेंगे, उन्हें अल्लामा का लकब मिल जाएगा। फसोएलू फअफ्ताउ बगैर इल्मिन, उनसे दीन के बारे में पूछा जाएगा, वो फतवे देंगे मगर इल्म रब्बानी और इल्म नाफे से खाली होंगे, बगैर इल्म सही के फतवे देंगे। फदल्लू व अदल्लू, वो खुद भी गुमराह होंगे और दुनिया को भी गुमराह कर देंगे। ये मुत्तफक अलैह हदीस। अब यही मजमून मौला अली शेर खुदा करमल्ला वजहुल करीम की जुबान अकदस से भी सुनिए। मौला अली फरमाते हैं, और आपका ये इरशाद इमाम बहकी ने शुअबुल ईमान में और इमाम दैलमी ने मुसनदुल फिरदौस में रिवायत किया। आपने फरमाया सैयदना अली अल मुर्तजा ने कि काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूशक अन यातिय अलन्नास ज़मानुन, फरमाया मौला अली शेर खुदा ने अन करीब लोगों पर ऐसा दौर आएगा, ला यबका मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु, कि दुनिया में इस्लाम का कुछ नहीं बचेगा सिवाय नाम के, नाम का इस्लाम बच जाएगा।
बाकी हकीकत इस्लाम उठ जाएगी लोगों की जिंदगियों से। वला यबका मिनल कुरान इल्ला रस्महू, और कुरान में से भी हकीकत में कुछ नहीं बचेगा लोगों की जिंदगियों में सिवाय रस्म के। रस्मी तौर पे लोग कुरान से ताल्लुक रखेंगे। मसाजिदुहुम आमिरतुन वहिया खराबुम मिनल हुदा, मस्जिदें आबाद होंगी, नमाजियों से मस्जिदें बढ़ती चली जाएंगी, तादाद बढ़ती चली जाएगी। आप देखते हैं मस्जिदों में नमाजियों की तादाद पहले से बढ़ रही है या नहीं, बोलिए। नमाजियों की तादाद बढ़ती जाएगी मस्जिद में, मगर मस्जिदें हिदायत से खाली हो जाएंगी। मस्जिदें आबाद होंगी मगर हिदायत से खाली हो जाएंगी। उलमाउहुम शर्र मन तहत अदीम समा, और उस दौर के उलमा आसमान के नीचे बदतरीन मखलूक खुदा होंगे, बदतरीन मखलूक होंगे। मिन इंदहिम तखरुजुल फितना तो वफीहिम तऊद, हर फितना और शर उस दौर के उलमा से जो उलमाए रब्बानीयीन नहीं होंगे, उलमाए सू होंगे, फितना घर उलमा होंगे। हर फितना उन्हीं से चलेगा, उन्हीं पर आके खत्म होगा। जब चाहेंगे मुआशरे में आग लगा देंगे, जब चाहेंगे बुझा देंगे। ये मौला अली शेर खुदा ने फरमाया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इसी तरह आप मुसनद अहमद बिन हम्बल में है, अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, जिन उलमा की या तालिबान इल्म की निशानदेही मौला अली उल मुर्तजा ने की कि मैं उन्हें अमानत इल्म नहीं देना चाहता कि वो इसके हकदार नहीं, उनका जिक्र आका अलैहिस्सलाम ने यूं भी किया। मुसनद अहमद बिन हम्बल और मुसनद अबू याला में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मरहर तो लैलत उसरी अबी अला कौमिन, मैं मेराज की रात जब मेराज पर गया तो मेरा गुजर एक कौम से हुआ, मैंने एक जमात देखी। तुकरदो शिफाहुहुम बिमकारीद मिन नारिन, और मैंने देखा कि उनके होंठ, उनकी जुबानें और उनके होंठ दोजख की आग की कैंचियों के साथ काटे जा रहे थे। काल कुल तो मन हाउला, मैंने पूछा जिब्राइल ये कौन लोग हैं। कालू खुतबा मिन अहले दुनिया, या रसूल अल्लाह ये दुनिया के उस खास जमाने के वो खुतबा हैं। कानू यामरून नास बिल बिर वयंसौन अन्फुसहुम वहुम यतलून अल किताब अफला याकिरून, लोगों को नेकियों का हुक्म देते थे और अपनी जिंदगी में नेकियों को अपनाते नहीं थे, और कुरान की तिलावत करते थे मगर उसमें अक्ल और फहम से कलाम नहीं लेते थे। ऐसे लोगों की जुबानें दोजख की आग की कैंची से काटे जा रहे हैं। तो मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं कि ए कुमैल, ऐसे लोग इल्म की अमानत संभालने के अहल नहीं। और फिर बात को खत्म करते हुए मौला अली फरमाते हैं ए कुमैल, वो उलमाए रब्बानीयीन कयामत तक हुजूर की उम्मत में रहेंगे। सुन लीजिए, फरमाया कि अल्लाह ताला कयामत तक कोई जमाना भी उलमाए रब्बानीयीन से खाली नहीं छोड़ेगा, मगर वो बहुत कम होंगे। उलाएकहुमुल अकल्लून अदादा, उनकी तादाद बहुत कम होगी। अल अअज़मून इंदल्लाह कदरा, मगर खुदा के नजदीक उनकी इज्जत बहुत ज्यादा होगी। कसरत उलमाए सू की होगी, दीन को बेचने वालों की होगी। कम लोग इल्म रब्बानी के हामिल होंगे, मगर अल्लाह के हां बड़े ऊंची कदर और इज्जत वाले होंगे। फरमाया उनकी हालत यह होगी कि साहिब दुनिया बे अबदान, वो उलमाए रब्बानी जीन बारगाहे खुदा और बारगाहे मुस्तफा से इल्म की खैरात लेने वाले आलिम रब्बानी जो कम होंगे। फरमाया मौला अली शेर खुदा ने, सुन लो
साहिब दुनिया बे अबदान, दुनिया वालों वो तुम्हारी दुनिया में जिस्मों के साथ तो दुनिया में रहेंगे, अरवाहुहा मुअल्लकतुन बिल मंजर आला, जिस्म उनके दुनिया में होंगे, रूह उनकी माला आला में होगी, बातें तुमसे करेंगे, उनका उठना बैठना तुम्हारे साथ होगा, चलना फिरना तुम्हारे साथ होगा, मजलिस बर्खास्त तुम्हारे साथ होगी, सोहबत अपने जिस्मों के साथ तुम्हारे साथ होगी, मगर उनकी रूहें मुअल्लक होंगी खुदा के हुजूर माला आला में। उलाइका खुलफाउल्लाह फी बिलाद, ये अल्लाह के शहरों में अल्लाह के खलीफे और नायब होंगे और अल्लाह के दीन के सच्चे दाई होंगे। ये कहकर मौला अली शेर खुदा की आह निकल गई, ठंडा सांस लिया, कहा हा हा शौकन इला रोयतिहिम, फरमाने लगे हाय काश वो जमाना मैं पाऊं जब ये थोड़े रह जाएंगे, मेरा जी करता है कि आंखों से मैं उनको तक लूं। मौला अली करते हाय हाय, फरमाते हैं जब वो जमाना आएगा मेरा दिल करता है काश मैं उनको देखूं, कि जहां हर तरफ अंधेरे छाए होंगे वह इल्म के चराग जलाने वाले कम उलमाए रब्बानीयीन कैसे जगमग कर रहे हैं, मेरा जी चाहता है कि मैं उनको देखूं। ये कह के फरमाया मैं अपने लिए और तेरे लिए अल्लाह से माफी मांगता हूं, इज़ा शिअ तफ़क़्क़ुम, मैंने तुम्हें बड़ी नसीहत कर दी कुमैल, अब चाहो तो उठो और चले जाओ, जितना कहना था कह दिया, इस पर अमल करो। हाजरीन मोहतरम, ये मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक नसीहत और वसीहत है। अब आप फरमाते हैं, मौला अली शेर खुदा इरशाद फरमाते हैं, और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तालीम और आपका इरशाद गरामी, फरमाया मस्तरज़ल्लाहु अब्दन इल्ला हाज़रा अलैहिल इल्म वल अदब, ये कंजुल उम्माल में आपका अलैहिस्सलाम की हदीस, और यही मौला अली और मुर्तजा की भी तालीम, फरमाया अल्लाह ताला किसी बंदे को अगर रजील और कमीना करना चाहे, किसी बंदे को दुनिया में घटिया और कमीना बनाना चाहे, तो उस पर इल्म और अदब का दरवाजा बंद कर देता है। इस तहरीक के रुफका और उम्मत मुहम्मदी के सब गुलामान मुस्तफा, मेरी नसीहत सुन लो, अगर दुनिया और आखिरत में सच्ची इज्जत चाहते हो तो अपने ऊपर इल्म नाफे और अदब सालेह के दरवाजे खोल लो। इल्म अदब के बगैर कभी नाफे नहीं बनता। मेरे तालिब इल्म बेटो और तालिब इल्म बेटियो, इल्म किताबें पढ़ने से नहीं आता, इल्म डिग्रियां लेने से नहीं आता, इल्म किसी मकतब व मदरसा में चंद साल गुजारने से नहीं आता, इल्म अदब सीखने से आता है। इल्म अदब से जुदा हो जाए तो अंधेरा बन जाता है, अंधेरा बन जाता है। इसलिए मौला अली अल मुर्तजा करमल्लाह वजहुल करीम वो इरशाद फरमाते हैं, उनकी तालीम सुनिए, फरमाया ताल्लमुल इल्म, लोगो इल्म नाफे और इल्म सही हासिल करो, फइन्ना ताल्लुमहु हसनतुन, अदब के साथ इल्म नाफे को हासिल करना नेकी और इबादत है। बिल इल्म युताउल्लाह व युबद, जिसके पास इल्म सही होगा वही शख्स अल्लाह की इताअत कर सकेगा, वही अल्लाह की फरमा बरदारी के काबिल होगा, और वही इस काबिल होगा कि अल्लाह की इबादत करे। इल्म से ही अल्लाह की इबादत और अल्लाह की इताअत की जाती। व बिल इल्म युअरफुल्लाह व युवहद, और इल्म से ही अल्लाह की मारिफत नसीब होती है, और इल्म सही से ही सही तौहीद नसीब होती है।
بل علم میں توسل الارحام, اور علم سے ان حقوق کا پتہ چلتا ہے کہ خونی رشتوں کو کیسے جوڑنا ہے اور خونی رشتوں کو توڑنا کس طرح حرام ہے. وَبِهِ يُعْرَفُ الْحَلَالُ وَالْحَرَامُ, اور علم صحیح سے ہی پتہ چلتا ہے کہ کیا حلال ہے اور کیا حرام, اور یہ علم صحیح اللہ پاک سعادت مندوں کی روحوں میں القا کرتا ہے. اس کے طالب بنو. پھر مولا علی شیر خدا نے حضرت کمیل سے ہی کہا, اے کمیل علم نافع پر محنت کر, العلم خیر من المال, علم مال سے بہتر ہے, مال و دولت سے بہتر ہے, کیونکہ العلم یحرسو کا وانت تحرس المال. فرمایا فرق یہ ہے کہ علم تیری حفاظت کرتا ہے. اگر تیرے پاس علم صحیح ہوگا تو علم گناہ سے تیری حفاظت کرے گا, حرام سے تیری حفاظت کرے گا, اللہ کی نافرمانی سے, معصیت سے حفاظت کرے گا, ہلاکت سے حفاظت کرے گا, بربادی سے حفاظت کرے گا. علم تیری حفاظت کرتا ہے, اور مال تجھے مال کی حفاظت کرنی پڑتی ہے. مال وہ شے ہے کہ تو اس کی حفاظت کرتا ہے, اور علم وہ شے ہے کہ وہ تیری حفاظت کرتا ہے. والمال تنقصہ النفقہ, لوگوں مال و دولت وہ چیز ہے جتنا خرچ کرو اتنا کم ہوتا چلا جاتا ہے. جتنا خرچ کرو دنیا میں خرچ کرو اتنا کم ہوتا چلا جاتا ہے. والعلم یزکو علی الانفاق, اور علم وہ ہے جتنا خرچ کرو اتنا بڑھتا چلا جاتا ہے. پھر سیدنا مولا علی المرتضیٰ نے فرمایا, العلم افضل من المال بسبعت, سات چیزوں سے علم مال و دولت پر افضل ہے. سات وجوہ ہیں, سات اسباب ہیں جن کی وجہ سے علم مال و دولت دنیا سے افضل ہے. لوگوں جتنی طلب دنیا اور مال و دولت کی کرتے ہو اور جتنی محنت مال و دولت کمانے پر کرتے ہو, کبھی سوچا اس سے آدھی محنت بھی علم نافع کے کمانے پر کی, علم اور معرفت پر؟ فرمایا علم کی فضیلت مال و دولت دنیا پر اس وجہ سے ہے, انہ میراث الانبیاء والمال و میراث الفرائنا, کہ علم انبیاء کی وراثت ہے اور مال فرعونوں کی وراثت ہے. مال فرعونوں کی وراثت ہے, قارونوں کی وراثت ہے, اور علم انبیاء کی وراثت ہے. پھر فرمایا مال دنیا میں خرچ کرنے سے گھٹتا ہے, علم خرچ کرنے سے بڑھتا ہے. تیسرا فرمایا, مال کے لیے تجھے محافظ چاہیے, تجھے حفاظت میں جان دینی پڑتی ہے مال کے لیے, اور علم وہ ہے کہ خود تیری جان کی حفاظت کرتا ہے, دنیا کی ہلاکت سے بھی, آخرت کی ہلاکت سے بھی. فرمایا رابع چوتھا, العلم يدخل في الكفن ويبقى المال, فرمایا جب تو مرتا ہے تو علم تیرے کفن میں ساتھ جاتا ہے, علم تیری قبر میں جاتا ہے, اور جب منکر نکیر آتے ہیں سوال کرنے تو علم اس وقت بھی تیری مدد کرتا ہے. وہ پوچھتے ہیں ما كنت تقول في هذا الرجل محمد, وہ پوچھتے ہیں مر ربو کا, تیرا رب کون ہے, تو علم دین تیری مدد کرتا ہے, معرفت دیتا ہے کہ بتا میرا رب خدا ہے. وہ پوچھتے ہیں ما دینو کا, علم صحیح ہو تو تیری مدد کرتا ہے, بتا میرا دین اسلام ہے. جب پوچھتے ہیں یہ ہستی کون ہے, تو علم صحیح پاس ہو تو بتاتا ہے بتا یہ مصطفیٰ کی ذات ہے. مال قبر میں کہیں بھی تیری مدد نہیں کرتا. اور فرمایا
माल जब तुझे कफन में लपेटा जाता है, माल बाहर घर में रह जाता है, माल कब्र में नहीं जाता। उस माल के पीछे ए बंदे तू मारा मारा फिरता है, जिसने कब्र तक भी तेरा साथ नहीं देना, जिसने कफन के अंदर तेरे साथ नहीं रहना, जिसने कब्र के सवालों और मुश्किलात के वक्त तेरी मदद नहीं करना, और जिसने कयामत के दिन तेरा साथ नहीं देना, उस माल के लिए ए बंदे तूने जिंदगी गवा दी। और वो इल्म दीन, वो इल्म नाफे, वो इल्म सही जो दुनिया और आखिरत में तेरी भलाई का जामिन है, बताइए उसके हुसूल पे आपकी कितनी मेहनत हो रही है, बोलिए। और तालिब इल्म पढ़ते हैं इल्म का मजाक उड़ाते हैं, पढ़ते हैं इल्म का मजाक उड़ाते हैं, अपनी जामियात और इदारों का मजाक उड़ाते हैं, इल्म के नज्म का मजाक उड़ाते हैं, उन्हें मेहनत और मुशक्कत की जाए तो बगावत करते हैं, उन्हें रियाजत और मुजाहदा का कहा जाए तो रियाजत करते हैं। अरे इल्म के तालिबों, मेहनत के बगैर जिंदगियां बर्बाद न करो। इल्म कभी रियाजत के बगैर नहीं आता। और फिर फरमाया, माल हर मोमिन और काफिर के लिए आम है, मगर इल्म नाफे सिर्फ मोमिन को नसीब होता है, काफिर को नहीं। और फिर फरमाया, दीन के बाप में हर शख्स इल्म का मोहताज होता है, माल का मोहताज नहीं होता। फिर फरमाया, जब कयामत का दिन होगा और पुल सिरात बिछी होगी तो फरमाया, माल ए बंदे उस वक्त तेरे काम नहीं आएगा, इल्म दीन पुल सिरात से भी तुझे बचा के जन्नत में ले जाएगा। इल्म दुनिया में भी तेरा साथी और इल्म आखिरत में भी तेरा साथी। फिर मौला अली अल मुर्तजा ने फरमाया, या मुमिनो इन हाजल इल्म वल अदब समनो नफ्सिक फज तहद फी ताल्लुमिहिमा। ए मोमिन बंदे, इल्म और अदब, तालिब इल्मों, आपने किताबों से पढ़ने वाली चीज को इल्म समझ लिया, और अदब को, सुलूक को, तहजीब को, अखलाक को, तवाज़ो को, इनकसारी को, नज्म व नस्क अपनाने को, रियाजत को, मुशक्कत को, मुजाहदा को, अपनी जिंदगी को संवारने के जो आदाब हैं उनको इल्म से जुदा कर दिया, ना अदब मिला ना इल्म, जिंदगी बर्बाद हो गई। ऐसा पढ़ने का कोई फायदा नहीं। जो ऐसा इल्म पढ़ते हैं वो मकतब मदरसा जामिया छोड़ के घरों को चले जाएं। जिंदगी बर्बाद मत करें, इल्म लेना है तो साथ अदब को सीखो। मौला अली शेर खुदा ने फरमाया, बड़ी लतीफ बात की ईमान वालों के लिए, मेरे बेटे और बेटियां और मेरे रोफका वाबस्तगान और पूरे मुल्क के अहले इस्लाम और उम्मत मुस्लिमा के जमी मुसलमान, तवज्जो से सुने। मौला अली और मुर्तजा ने फरमाया, बंदे इल्म और अदब ये तेरी जान की कदर व कीमत है, इन दोनों के हासिल करने में मेहनत कर। अब फर्क देखिए, फइन्ना बिल इल्म तहतदी इला रब्बिक, अगर तुझे इल्म सही हासिल होगा, इल्म दीन, तो ये तुझे अल्लाह के, अल्लाह की तरफ ले जाएगा। अगर कुरान का इल्म, हदीस व सुन्नत का इल्म, शरीयत का इल्म, आदाब का इल्म, तसव्वुफ व सुलूक का इल्म, मारिफत का इल्म, अखलाक का इल्म, अगर दीन का इल्म सही तेरे पास होगा तो ये तुझे अल्लाह की तरफ दिख ले जाएगा, अल्लाह का रास्ता दिखाएगा। सुन ले, अल्लाह का रास्ता दिखाएगा मगर अल्लाह की खिदमत में नहीं बैठाएगा, अल्लाह का रास्ता दिखाएगा मगर अल्लाह की सोबत में नहीं बैठाएगा। इल्म सही अल्लाह की तरफ ले जाता है, अल्लाह का रास्ता दिखाता है, ये सिरात मुस्तकीम है। मगर मौला अली ने फरमाया, व बिल अदब तुहसिनु खिदमत रब्बिक, अगर जिंदगी में अदब सीखोगे तो तुम्हें अल्लाह की सोहबत में पहुंचाकर रब की खिदमत का मौका अता करेगा, और अदब से हुस्न खिदमत इलाही नसीब होगा, अल्लाह की बारगाह में
उसका उसने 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 खिदमत नसीब होगी। और फिर फरमाया, इल्म तुम्हें अल्लाह के राह पर ले जाता है, लेकिन वह भी अदब खिदमा, और जब अदब इख्तियार करते हो जिंदगी में तो यस्तौजिबुल अब्द विलायतहू व कुर्बहू, तो अदब के जरिए अल्लाह की विलायत दोस्ती और उसकी कुर्बत नसीब होती है, दोस्ती और कुर्बत नसीब होती है। इसलिए इस चीज को जहन नशीन कर लें कि इल्म कभी हासिल नहीं होता बगैर अदब के। और मैंने जो आलिम रब्बानी की बात की थी आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक से, वो कौल सैयदना इमाम जाफर सादिक का मिल गया। सैयदना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, लम्मा सोएला अन कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके शागिर्दों में से खुदाम में से किसी ने पूछा सैयदना इमाम जाफर सादिक से कि हुजूर जो आका अलैहिस्सलाम का ये इरशाद है हदीस नबवी, अन नजरो फी वजूहिल उलमा इबादतुन, कि उलमा के चेहरों को देखना इबादत है, उलमा के चेहरों को देखना इबादत है। तो पूछा हुजूर इसका माना क्या है, उन उलमा से मुराद कौन से उलमा हैं? इमाम जाफर सादिक ने फरमाया, हुवल आलिम अल्लजी इजा नजरता इलैहि ज़क्करक अलआखिरा व मन कान खिलाफ ज़ालिक फन नजरो इलैहि फितनतुन। फरमाया उस आलिम के चेहरे को देखना इबादत है कि जिसके चेहरे पर तू नजर डाले तो वो खुदा याद करा दे या आखिरत याद करा दे, जिसके चेहरे को तको तो खुदा याद आ जाए या कम से कम आखिरत याद आ जाए, वो आलिम रब्बानी, उसके चेहरे की तरफ देखना इबादत है। और जिन लोगों के चेहरों को देखने से न खुदा याद आए न आखिरत याद आए, फरमाया फन नजर इलैहि फितनतुन, उन आलमों के चेहरों की तरफ देखना भी फितना है, अपने ईमान को बर्बाद करना है। उनकी मजलिस से बचो, उनको देखने से बचो, उनके साथ ताल्लुक रखने से बचो। अब उसके बाद इरशाद फरमाते हैं आका अलैहिस्सलाम का इरशाद गरामी और मौला अली अल मुर्तजा की भी तालीम, फरमाया मन तालब अल इल्म लिगैर अल अमल, अदब की बात कर रहा था, जो शख्स इल्म तलब करता है, इल्म हासिल करता है, मेहनत करता है, किताबें पढ़ता है, कोर्स पढ़ता है, जामियात में पढ़ता है, साल हा साल लगाता है, इल्म तलब करता है लिगैर अल अमल, मगर उसका इल्म अमल में नहीं ढलता, उसका इल्म अदब में नहीं ढलता, उसके इल्म से उसके आमाल की इसलाह नहीं होती, उसके आदाब नहीं संवरते, उसका बोलना चलना नहीं बदलता, उसके अंदर तहजीब नहीं आती, अदब नहीं आता, शराफत नहीं आती, तवाज़ो इंकसारी नहीं आती, इबादत गुजारी नहीं आती, उसकी जिंदगी के हालात अगर नहीं बदलते तो इल्म अमल में नहीं ढलता। फरमाया फहुवा कल मुस्ताज़ी बिरब्बिही अज़्ज़ा वजल्ला, उस इल्म तलब करने वाले तालिब इल्म की मिसाल ऐसे है जैसे अल्लाह के साथ ठट्ठा और मजाक कर रहा हो, वो अल्लाह के साथ मजाक कर रहा है क्योंकि अल्लाह के दीन के साथ मजाक कर रहा है। लिहाजा जरूरी है कि जब इल्म हासिल करो तो इल्म हासिल करते हुए उस इल्म को अमल में, अदब में, अखलाक में ढालो। अब इमाम ज़ैनुल आबिदीन इरशाद फरमाते हैं, फरमाया कि जो लोग तुम्हारे लिए इल्म का एहतमाम करें, तुम्हारे असातिज़ा हों, तुम्हारे प्रिंसिपल हों, तुम्हारे डीन हों, तुम्हारे नाजिम हों, तुम्हारे अमीर हों, तुम्हारे शुयूख हों, जो तुम्हारे लिए इल्म का सामान करें, जो तुम्हें साहिबान इल्म बनाने का एहतमाम करें और जिनकी कोशिश के जरिए तुम इल्म की दौलत मिले, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया उनका हक ए तालिबान इल्म तुम पर यह है, अत ताज़ीम लहू, उनकी ताज़ीम करो, व तौकीर मजलिस ही, उनकी मजलिस में बैठो तो उनका अदब करो,
हुस्नुल व हुस्नुल इस्तेमा इलैह, जब वो कलाम करें गुफ्तगु करें तो सरापा कान बनकर उनको सुनो। वल इकबालो अलैह, और पूरी तवज्जो के साथ उनकी बात को कबूल करो। व अन ला तरफा अलैह सौतक, वो बोले तो तुम अपनी आवाज उनसे ऊंची ना करो। ये बारगाह मुस्तफा ने तुम्हें अदब सिखाया है, अपने बड़ों से आवाज भी ऊंची न करो। वला तगताब इंदहु अहदा, और उन बड़ों के सामने किसी की गीबत न करो। वान तदफा अनहु इजा ज़ुकिरा इंदका बिसूइन, वो मौजूद न हो तुम्हारे असातिज़ा, तुम्हारे वालिदैन, तुम्हारे शुयूख, तुम्हारे नाज़िमीन, तुम्हारे उमरा, तुम्हारे कायदीन, तुम्हारे बुजुर्ग, कोई उनके खिलाफ बुराई से बात करे तुम उनका दिफा करो। वान तस्तुरा उयूबहू, उनके अंदर ऐब भी नजर आए ऐब तो उन पर पर्दा डालो। वह तुजहरा मना के बहू, अच्छाई नजर आए तो उस अच्छाई को नुमाया करो। वला तुजाले सलहू अदुवा, जो उनका मुखालिफ है उनके साथ कभी बैठा ना करो। जो उन्हें गाली देता है उनके साथ बैठा ना करो। जो उनका दुश्मन है उनकी मजलिस में ना बैठो। वला तो आदिया लहू वलिया, और जो उनका दोस्त है उसकी मुखालिफत ना करो। फरमाया फैजा फाल तजालिक शाहिदा लका मलाइकतुल्लाह, ए तालिब इल्म अगर तू अपनी जिंदगी को यूं बदल ले और ऐसा बन जाए, और ए रफीक तहरीक, और ए मिशन के सिपाहियों अगर तुम में से हर कोई ऐसा बन जाए, तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया खुदा की कसम कदम कदम पर फरिश्ते तुम्हारी गवाही देने लग जाएंगे। और फिर यही कौल सैयदना मौला अली अल मुर्तजा का भी, यही कौल इमाम मोहम्मद बाकिर का भी है, यही कौल यही सैयदना मौला अली अल मुर्तजा का भी है। हत्ता के फरमाया मौला अली शेर खुदा ने कि अपने बड़ों और शुयूख और अकाबिर और उमरा और नाज़मीन और कायदीन और असातिज़ा, इन सब के सामने बैठो। वला तुशीरन इंदहु बियदिक, उनकी तरफ हाथ से भी इशारा न किया करो। ये भी बेअदबी है, ये अदब मुस्तफा से अदब की सारी किरणें फूटी हैं नीचे तक। वला तगमिज़न बेअइनैक, और आंखें भी दाएं बाएं उनके सामने न किया करो। वला तकूलन काला फुलान खिलाफन लिकौलही, वो कोई बात कह दे तो उनकी बात के रद में ये न कहो कि फुलान ने तो ये कहा है। अदब में खामोश हो जाओ इंसाफ, आप अंदाजा कर ले। और फरमाया मौला अली शेर खुदा ने जब ऐसे आलिम रब्बानी को देख लो, इजा रईत आलिमन फकुन लहू खादिमा, ऐसा आलिम रब्बानी तुम्हें जमाने में मिल जाए तो बंदो बस उसका खादिम बन जाओ, उसका खादिम बन जाओ। मन वक्कारा आलिमन फकद वक्कारा रब्बहू, मौला अली अल मुर्तजा ने फरमाया जिसने आलिम रब्बानी की ताजीम की उसने खुद रब जुल जलाल की ताजीम की। और आका ने फरमाया मन इस्तकबल अल उलमा फकद इस्तकबलनी, जिसने मेरी उम्मत के आलम रब्बानी का इस्तकबाल किया, आका ने फरमाया मोहम्मद मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने, उसने मेरा इस्तकबाल किया। व मन ज़ार अल उलमा फकद ज़ारनी, जिसने मेरी उम्मत के आलम रब्बानी की जियारत की, आका ने फरमाया उसने मेरी जियारत की। व मन जालस अल उलमा फकद जालसनी, और जिसने मेरी उम्मत के आलम रब्बानी की मजलिस में बैठने का शरफ पाया वो समझे मैं मजलिस मुस्तफा में बैठा। व मन जालसनी फकअन्नमा जालस रब्बी, और जिसे मेरी मजलिस नसीब हुई वो समझे कि खुदा की मजलिस में जा बैठा। आप अंदाजा कीजिए, अब एक बड़ी अहम रिवायत सुना रहा हूं, बड़ी अहम रिवायत। ये तमाम
اہل سنت اور اہل تشیع سب لوگ توجہ سے سنیں, یہ روایت اہل تشیع کی کتب سے ہے. آغا مرتضیٰ پویا صاحب اور علامہ سید علی غزنفر کراروی صاحب, یہ تمام کتب جو اہل تشیع کی, ان کتب کی روایت ہے. اور البحار سے ہے, البحار جلد اول صفحہ 224. مجلسی روایت کرتے ہیں علامہ مجلسی, اہل تشیع کے بہت بڑے نامور عالم علامہ, وہ روایت کرتے ہیں علامہ بہائی سے, وہ شمس الدین محمد بن مکی سے, اور وہ شیخ احمد الفراہانی سے, اور وہ شیخ عنوان البصری سے روایت کرتے ہیں. شیخ عنوان البصری نے کہا, اور وہ شیخ عنوان البصری بصرہ کے رہنے والے مگر مدنی ہو گئے تھے, مدینہ طیبہ میں مقیم تھے, 94 برس ان کی عمر تھی. اور وہ بیان کرتے ہیں, کنت اختلف الی مالک ابن انس سنینا. شیخ عنوان البصری کہتے ہیں کہ میں سال ہا سال سے امام مالک بن انس کی مجلس میں بیٹھ کر ان کی مجلس علم سے استفادہ کرتا تھا. اب یہ اہل تشیع کے امام اور بہت بڑے راوی اور محدث اس زمانے کے, کہتے ہیں میں سال ہا سال حضرت امام مالک کی مجلس سے استفادہ کرتا اور آپ سے تلمس شاگردی کرتا تھا. فلما قادم جعفر الصادق علیہ السلام, پھر کچھ عرصے کے بعد سیدنا امام جعفر الصادق مدینہ طیبہ آ گئے. جب امام جعفر الصادق تشریف لے آئے مدینہ طیبہ, اختلفت الیہ, تو پھر میں سیدنا امام جعفر الصادق کی مجلس میں منتقل ہو گیا, وہاں بیٹھنے لگا. واحببت ان اخذ عنہ کما اخذت عن مالک, تو جس طرح میں امام مالک سے استفادہ علم کرتا تھا, حدیث لیتا تھا, اس طرح مجھے محبت و رغبت ہو گئی کہ اب میں سیدنا امام جعفر الصادق سے اخذ علم کروں. فقال علی یومن, سیدنا امام جعفر صادق نے ایک روز مجھے کہا, فرما انی رجل مطلوب وانا ما ذلک لی اوراد فی کل ساعت من آناء اللیل والنہار فلا تشغلنی عن وردی. فرمایا بہت لوگ میرے پاس آتے ہیں اور طلب کرتے ہیں مجھ سے حدیث رسول اور علم رسول کو, مگر فرمانے لگے میرے اوراد اور وظائف بہت ہوتے ہیں, رات دن کی عبادات بہت زیادہ ہیں, تو اگر آپ لوگ میرے پاس آئیں اور تم بھی آؤ اور میں تمہارے ساتھ علم میں مشغول ہو جاؤں تو میرے وظائف اور عبادات اور میرے معمولات میں فرق آتا ہے, لہذا میری مجلس میں نہ آیا کرو. وخذ عن مالکن, اور میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اسی طرح امام مالک کے پاس جا کے ان کی مجلس سے حاصل کیا کرو. اب یہ بات دونوں مکاتب فکر کو قریب لانے اور سمجھانے کے لیے ہے کہ ایک تو اس زمانے کے, یعنی شیخ عنوان البصری امام مالک کی مجلس میں بھی استفادہ کرتے ہیں, پھر امام جعفر الصادق کو ترجیح دیتے ہیں, پھر امام جعفر الصادق فرماتے ہیں میرے معمولات میں فرق آتا ہے تمہیں اجازت ہے, وہ واپس پھر حضرت مالک بن انس کی مجلس میں جا کر ان سے استفادہ کیا کرو تاکہ میرے معمولات برقرار رہیں. وہ ریفر کرتے ہیں واپس امام مالک کی طرف, جبکہ یاد رکھ لیں امام مالک خود سیدنا امام جعفر الصادق کے شاگرد ہیں. امام مالک خود سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام کے شاگرد ہیں, امام جعفر امام مالک کے شیخ ہیں. اور موطأ امام مالک میں خود امام مالک نے امام جعفر الصادق سے 14 احادیث روایت کی ہیں. اپنی حدیث کی کتاب الموطأ میں حضرت امام مالک بن انس نے 14 احادیث نبوی امام جعفر بن صادق سے روایت کی ہیں, اور 15 احادیث نبوی امام محمد بن باقر سے روایت کی ہیں. تو امام مالک باپ بیٹا دونوں کے شاگردوں میں سے, ان کی عظمت دیکھیے کہ وہ انہیں پھر مالک بن انس کی طرف بھیج رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس زمانے میں ان میں کوئی اختلاف اور تضاد نہ تھا,
इमाम मालिक हो या इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम शाफई हो या इमाम अहमद बिन हंबल, ये सब इमाम जाफर सादिक, इमाम मोहम्मद अल बाकिर, इमाम ज़ैनुल आबिदीन और हसन और हुसैन के बिलवास्ता बिला वास्ता उन्हीं के तलामिजा और उन्हीं की इल्म की शमा से इस्तेफादा करने वाले हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि मैं सीधा मस्जिद नबवी में गया क्योंकि मुझे उठा दिया और फरमाया मेरी मशगूलियत ज्यादा है तो इमाम मालिक के पास जाया करो। मैं मस्जिद रसूल में गया, रोज़ा पाक में गया, दो नफल पढ़े और अल्लाह के हुजूर दुआ की कि ऐ बारी ताला सैयदना इमाम जाफर सादिक का दिल मेरी तरफ फेर दे उनके दिल में मेरे लिए जगह पैदा कर दे ताकि मुझे इल्म पढ़ाएं। फरमाया ये दुआ करके पलटा तो फिर उनके दरवाजे पर आया, सैयदना इमाम जाफर सादिक के दरवाजे पर उनका खादिम बाहर निकला। उसने पूछा क्यों आए हो? मैंने कहा कि इमाम आली मुकाम पर सलाम करने आया हूं। उन्होंने कहा वो मुसल्ले पर खड़े हैं, इबादत में मसरूफ हैं, मैं आपके दरवाजे की दहलीज पर बैठ गया, खादिम अंदर गया, इजाजत ली। इमाम जाफर सादिक ने फरमाया उसको अंदर ले आओ। जब मैं बैठ गया तो इमाम जाफर सादिक ने पूछा या शरीफ यानी ए सैयद, मैं आपकी खिदमत में तलब इल्म के लिए आया हूं। इमाम जाफर सादिक ने कहा मुझे सैयद न कहो, कहो या अबा अब्दिल्ला। वो सादात के सरदार हैं, सादात कायनात के इमाम हैं, दुनिया को सियादत अता करने वाले, मगर तवाजो इनके सारी और इल्म अदब का ये आलम है कि फरमाते हैं मुझे ला तकुल अशरीफ, मुझे कहो या अबा अब्दिल्ला। क्या पूछते हो? अर्ज किया हुजूर इल्म के लिए बताइए कि इल्म क्या है। फरमाया लैसल इल्म बिताल्लुम, फरमाया इल्म किताबें पढ़ने और किसी के पास पढ़ने से नहीं आता। इन्नमा हुवा नूरुन याकाउ फी कल्ब मन युरीदुल्लाह तबारक व तआला यहदे यऊ, अल्लाह जिस शख्स को हिदायत देना चाहता है उसके दिल में इल्म को नूर बना के उतार देता है। फरमाया ए बंदे, ए उनवान अल बसरी, अगर तुझे हकीकत में इल्म चाहिए तो तीन चीजें अपने ऊपर लाजिम कर लें। मेरे तालिब इल्म बेटो, मेरी तालिब इल्म बेटियो, मेरे रुफका वाबस्तगान और जमी गुलामान रसूल और उम्मत मुहम्मदी के हर कलमा गो शख्स के लिए पैगाम है, अगर इल्म चाहिए तो सैयदना इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं तीन चीजें लाजिम कर लें। अव्वलन फी नफ्से का हकीकत उबूदिया, सबसे पहले अपनी जिंदगी में बंदगी को लाजिम कर लो, अबूदियत की हकीकत को लाजिम कर लो। वतलुबुल इल्म बे इस्तेमाल ही, इल्म नहीं मिलता जब तक उस इल्म पर अमल ना किया जाए। जो इल्म हासिल करो उसे अमल में ढालते चले जाओ, जो इल्म अमल में ढलता चला जाए तो इल्म साथ देता है, अगर इल्म साथ साथ अमल में न ढले तो इल्म नफा नहीं देता। और फरमाया वस्तफहिमिल्लाह युफहिम का, अल्लाह से फहम तलब किया करो, अल्लाह तुम्हारा सीना खोल देगा। फरमाया हकीकत उबूदियत बंदगी की हकीकत क्या है? तीन चीजें अगर नसीब हो जाएं तो तुम्हें बंदगी की हकीकत मिल गई, और बंदगी की हकीकत मिल गई तो तुम पर इल्म का दरवाजा खुल गया। फरमाया अल्लाह यरल अब्दुल नफसे ही फी मा खव्वलहुल्लाह मिल्का लिअन्नल अबीद ला यकून लहू मिल्कुन। फरमाया पहली चीज है कि ऐ बंदे, जिन चीजों ने तुम्हें धोखा दे रखा है, दुनिया का माल और दौलत, इसको कभी अपनी मिल्क न जान कि गुलामों की मिल्कियत में कुछ नहीं हुआ करता। हम गुलाम हैं और गुलाम की तारीफ यह है कि वो मालिक नहीं होता, या गुलाम बन या मालिक बन। मालिक सिर्फ खुदा है, सब बंदगाने खुदा अल्लाह के गुलाम हैं
और गुलाम का मिल्क नहीं होता। अल्लाह की मिल्कियत में जा और फिर सारा माल जो अल्लाह ने तुझे दिया है उस जगह खर्च कर जहां खर्च करने का हुक्म अल्लाह ने दिया और जहां खर्च करने से अल्लाह राजी होगा। अपना माल अपनी मर्जी से खर्च न कर, अल्लाह की मर्जी से खर्च कर। और तीसरी चीज फरमाई, वला युदब्बिरुल अब्दुल नफ्सही तदबीरा, अपनी जान की तदबीर का मालिक न बन। हर मेहनत कर, हर कोशिश कर, मगर अंजाम अल्लाह पे छोड़ दे और अपने तमाम उमूर में अल्लाह रब्बुल इज्जत के अम्र और नहि को गालिब कर दे। जब बंदा खुद को अल्लाह की मिल्कियत में दे देता है और अपनी मिल्कियत में कुछ नहीं समझता तो फरमाया फिर अल्लाह की राह में खर्च करना बंदे पर आसान हो जाता है। जब बंदा खुद को अल्लाह के सपुर्द कर देता है तो उस पर दुनिया की मुसीबतें और दुनिया की मुश्किलात आसान हो जाती हैं, पल झपकने में गुजर जाती हैं। और जब बंदा अपने ऊपर अल्लाह के हर हुक्म को नाफिज कर देता है तो फिर उसकी जिंदगी से रियाकारी दूर हो जाती है, फिर अल्लाह पाक उसे इज्जत देता है, दुनिया उसके कदमों के नीचे आ जाती है, इबलीस और शैतान उससे शिकस्त खा जाता है और खल्के खुदा उसके आगे कमजोर हो जाती है, बशर्ते कि वो शख्स माल और दौलत की कसरत का तालिब न हो और लोगों की दी हुई झूठी इज्जत का तालिब न हो और अपनी जिंदगी के दिन बर्बाद न करे। फरमाया तकवा का पहला दर्जा है, अगर तुझे ये नसीब हो जाए तो समझ ले तेरा शुमार तालिबान इल्म में हो गया, इल्म तलब करने वालों में हो गया। फिर आपने फरमाया कि ऐ बेटे मैं तुम्हें 9 चीजों की वसीयत करता हूं और ये वसीयत हर उस शख्स के लिए है जो मेरी राह पे चलना चाहे। फरमाया 1, अपनी जान को मुश्किल में डाल, रियाजत कर, मुशक्कत कर, मुजाहदा कर। तालिब इल्मों, आपको थोड़ी सी मेहनत का सबक दिया जाए, आपकी तबीयतें शैतान के कब्जे में हैं, वो बागी हो जाती हैं। जिनकी तबीयतों में रियाजत से बगावत आ जाए वो अपनी जिंदगियां बर्बाद न करें, वो घरों को चले जाएं, उम्र भर भी किताबें पढ़ेंगे उन्हें इल्म नफा नहीं देगा। रियाजत की चक्की में खुद को पीसो। फरमाया रियाजत नफ्स हासिल करो, हिल्म बुर्दबारी हासिल करो, इल्म में तरक्की हासिल करो। और फरमाया रियाजत ये है कि नफ्स जिस चीज की ख्वाहिश करे वो न खाओ। तुम्हारा नफ्स जिस चीज की ख्वाहिश करे वो न खाओ, और जब भूख लगे सिर्फ उसी वक्त खाओ, और हराम न खाओ हलाल खाओ, अल्लाह का नाम लेकर खाओ और पेट भर के न खाओ। फरमाया ये पहला कदम है रियाजत का कि पेट का मेदे का तीसरा हिस्सा खाने के लिए रखो, तीसरा हिस्सा पानी के लिए और तीसरा हिस्सा खाली रखो ताकि अल्लाह का जिक्र और सांस आ जा सके। और फरमाया हिल्म बुर्दबारी ये है कि अगर तुम्हें कोई शख्स ये कहे कि अगर तुमने मुझे एक बात की, एक बात, तो मैं तुम्हें 10 सुनाऊंगा। अगर कोई तुम्हें यह कहे अगर तुमने एक बात की तो मैं 10 गालियां दूंगा, तो ऐ बंदे तू उसके जवाब में यह कह कि अगर तू मुझे 10 गालियां देगा तो मुझसे जवाब में एक भी नहीं सुनेगा। फरमाया जब तक तेरी तबीयत में ऐसा हिल्म ना आ जाए तुझ पर ना इल्म का दरवाजा खुलेगा ना बंदगी का। और फरमाया अगर कोई शख्स तुम्हें गाली दे बुरा भला कहे, जलील कमीना कुत्ता कहे अगर तुम्हें, तो उसको जवाब में ये कहो ऐ बंदे तूने जो कुछ मुझे कहा अगर इसमें आप सच्चे हैं तो अल्लाह ताला मुझे माफ फरमा दे, और अगर आपकी बात गलत है तो अल्लाह ताला तुम्हें माफ फरमा दे। जिस दिन
तुम ऐसे अखलाक के हामिल हो जाओगे तुम्हारे ऊपर इल्म का दरवाजा भी खुल जाएगा, अदब के साथ दीन और बंदगी का दरवाजा भी खुल जाएगा। और फरमाया फिर इल्म का ये कि उलमा के सामने सवाल के साथ झुको, उन्हें आजमाओ नहीं, अपनी राय पर अमल न करो और हर गला फाड़ने वाले के पीछे न जाओ। पहचान करो जो आलिम रब्बानी हो, उसकी सोबत में बैठो, उसके पीछे चलो। जो आलिम सू हो, दुनिया का तालिब हो, जिससे मौला याद ना आए, उसकी मजलिस से दूर रहो। फिर आपने इरशाद फरमाया, मौला अली अल मुर्तजा ने आखिरी बात कहता हूं क्योंकि वक्त खत्म होने को है, ताकि फिर कुछ नवाफिल तहज्जुद और सहरी की तैयारी कर सकें। मौला अली अल मुर्तजा ने कहा, लोगो रासुल इल्म अत्तवादु, इल्म की अजमत और इल्म का कमाल तवाजु और इनकिसारी है। इल्म के तलबगारों, दीन के रोफका, इस मिशन और तहरीक के जानिसार और बारगहे मुस्तफा के आशिकान और गुलामान और उम्मत मोहम्मदी के बेटों और बेटियों, सुनो, इल्म का कमाल तवाजु और इनकिसारी है। और फरमाया कि उन इल्म का समरा फल तकवा है। अगर तुम ख्वाहिश नफ्स से नहीं बचते तो तुम्हें इल्म की हवा नहीं लगी, अगर तुम हक की पैरवी नहीं करते तो तुम इल्म का दरवाजा तुम पर बंद है। इल्म का फल यह है कि गुनाह का दरवाजा तुम पर बंद हो जाए, गुनाह से महफूज हो जाओ। इल्म यह है कि दोस्तों की मोहब्बत और मवद्दत तुम्हारे दिलों में ऐसी आ जाए कि दोस्तों की भलाई के लिए अपना हर आराम कुर्बान कर दो। इल्म यह है कि बड़ों को गौर से सुनो और उनकी बात को न टोको और उनकी अच्छी नसीहत को कबूल करो। जो तालिब इल्म अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ बागियों की तरह सर उठाते और बोर्ड्स के ऊपर लिखते और नज्म को तोड़ते और शरारत करते और आदाब बजा नहीं लाते, वो किसी जामिया में पढ़े, मदरसा में पढ़े, यूनिवर्सिटी में पढ़े, जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। उस इल्म से उन्हें ना रब मिलेगा ना आखिरत मिलेगी, जिल्लत मिलेगी। इल्म के आदाब सीखो, इल्म के समरात सीखो। फरमाया इल्म यह है कि बड़ों की बात को कबूल करो, इल्म यह है कि तुम्हारे अंदर ताकत हो मगर कमजोर जुल्म करने वाले से इंतकाम न लो, इल्म यह है कि बातिल के करीब ना जाओ, इल्म यह है कि हक की पैरवी करो, इल्म यह है कि तुम्हारी जुबान जब भी खुले हक और सदाकत पे खुले, इल्म यह है कि किसी किस्म की गफलत में तुम्हें सुरूर और मजा ना आए बल्कि गफलत में बेचैनी और नफरत हो और रियाजत और मुशक्कत में तुम्हें सुरूर और कैफ आए। अगर तुम्हें कहा जाए कि रातों को जाग कर किताब पढ़ो, रात भर जाग जाग कर कुरान हदीस और इल्म को पढ़ो, जाग जाग कर हल्का इल्म में मुजाकरा करो, तो तुम्हें इल्म के लिए जागने में लज्जत आए, सुरूर आए। गफलत में सुरूर न हो, बिस्तर में सुरूर न हो, मुसल्ले में सुरूर हो। फरमाया इल्म यह है कि ऐसा काम न करो जो बाद में नदामत का बायस हो, इल्म यह है जो तुम्हारी अक्ल और नूर में इजाफा करे, इल्म यह है कि जो इसको तलब करे तालिब इल्म उसके अखलाक समर जाएं, उसकी सिफात समर जाएं, उसके अंदर हिल्म और बुर्दबारी आ जाए, वो मशवरा ले मशवरा दे, वो हिल्म को अपना अमीर बना ले, मशवरे को अपना वजीर बना ले, और जो इल्म का तालिब हो जाए या साहिब इल्म हो जाए उसकी जिंदगी में हिर्स नहीं रह सकता। जिसकी दिल में, जिसके सीने में इल्म नाफे समा जाए उसके दिल में दुनिया का हिर्स नहीं रह सकता, और जिसके अंदर इल्म सही आ जाए उसके अंदर मकर और धोखाबाजी नहीं आ सकती,
और जिसके अंदर इल्म नाफे आ जाए वो शख्स कभी बखील और कंजूस नहीं होता, वो इतना सही होता है कि औरों के लिए सब कुछ लुटा देता है। जिसे इल्म सही मिल जाए उसकी जिंदगी में गुनाह और बेहयाई का कोई काम दाखिल नहीं होता। जिसे इल्म नसीब हो जाए उसका किरदार तकवा के साथ मजबूत हो जाता है और उसकी तबीयत में एतदाल आ जाता है, इंतहा पसंदी नहीं आती। और मौला अली शेर खुदा का आखिरी कौल आप फरमाते हैं, काल अल इमाम अली रदियल्लाहु ताला अन्हु, ला युद्रकुल इल्म बिराहतिल जिस्म, जिस्म को आराम पहुंचाने से कभी इल्म हासिल नहीं होता। मेरी नसीहत याद कर लो अजीजों, रफीकों और तालिबे बेटों और बेटियों, दो में से एक रास्ता अपनाना होगा, या जिस्म की राहत या मुस्तफा का अता करदा इल्म मारिफत। अगर इल्म चाहते हो तो जिस्म की राहत को छोड़ना होगा। जवानी की जिंदगी, शैतान इस जिंदगी को वरखलाता है, बागी बनाता है, राहत की तरफ तरगीब देता है। जब मुशक्कत, डिसिप्लिन, नज्म की बात की जाती है तो तबीयत उसके खिलाफ जाती है। समझ लो जब तबीयत रियाजत, मुशक्कत, नज्म, डिसिप्लिन के खिलाफ जाए, समझो तुम्हारे नफूस पर शैतान ने कब्जा कर लिया है। और जब तक शैतान के कब्जे से खुद को छुड़ाओगे नहीं उस वक्त तक इल्म का दरवाजा बंद रहेगा, इल्म का दरवाजा बंद रहेगा। इमाम अहमद बिन हंबल की खिदमत में जब कोई तालिब इल्म जाता दाखले के लिए तो आप पहली रात उसको ठहराते और साथ पानी भर के उसके कमरे में रख देते, मुसल्ला रख देते। सुबह देखते अगर उसका पानी रात की इबादत के लिए वुजू में इस्तेमाल नहीं हुआ और लोटा या बर्तन पानी का भरा है तो कहते बेटे घर चले जाओ। जिसको रात का जागना नसीब नहीं उसे इल्म क्या फायदा देगा। पहले अदब सीखो, पहले अल्लाह की बंदगी सीखो, फिर इल्म आएगा। अजीजाने मोहतरम, जो लोग बंदगी और अदब के बगैर, जो लोग लज्जत इबादत के बगैर, जो लोग लज्जत अखलाक हसना के बगैर, जो लोग लज्जत तवाज़ो इंकसारी के बगैर इल्म की राह पे चलते हैं उन्हें इल्म नफा नहीं देता, बल्कि शैतान गलाजत और तबाही और हलाकत की राहों पे उम्र भर उनको उनकी जिंदगी जाया करता रहता। इल्म अखलाक हसना का नाम, इल्म अदब हसना का नाम, इल्म रियाजत हसना का नाम, इल्म मुजाहदा हसना का नाम, इल्म सिद्क व इखलास का नाम, इल्म लिल्लाहियत का नाम है। और इतनी रियाजत करते सहाबा और ताबेईन के इमाम बुखारी ने किताबुल इल्म के तर्जमतुल बाब में रिवायत की है कि हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अब्दुल्ला बिन उनैस से सिर्फ एक हदीस का इल्म लेने के लिए, फकत एक हदीस नबवी का इल्म लेने के लिए एक महीना पैदल चल के सफर किया था। उस जमाने की मुशक्कत, महीने का पैदल सफर फकत एक हदीस का इल्म लेने के लिए। बच्चों बच्चियों, आज सारा इल्म तहरीक के जमात एहतमाम करके आपके सामने थाल में रख देती हैं। मुझे याद है मेरे वालिद गरामी, मेरे अब्बा जी किबला रहमतुल्ला अलैह, मुझ पर दो हस्तियों का वो एहसान है जो मैं उम्र भर कभी भूल नहीं सकता। दो हस्तियों की जूतों की जोड़ों की खैरात है, एक मेरे शेख सैयदी व मुर्शदी व मौलाई व आकाई सैयदना ताहिर अलाउद्दीन अल गीलानी, अल हसनी, अल हुसैनी, अल आफंदी, अल बगदादी, मेरे शेख, जिनकी सोहबतों ने, जिनकी तालीम व तरबियत ने और 27 बरस की जिनकी सोहबत व तालीम ने मुझे इस काबिल किया कि मैं तुम्हें कुछ बता रहा हूं, जिनकी सोहबत ने
मुझे सैयदना गौसुल आजम के दरवाजे का साइल बनाया और गौसे पाक की खैरात मेरे दामन में रखी, मेरी झोली में डाली, जिनकी सोबत और तालीम और तरबियत ने मुझे फैजान गौसियत माप का हिस्सा दिया और तहरीक मिनाजुल कुरान को वो बरकत दी कि शर्क से गर्ब तक पूरी दुनिया में इस्लाम के इल्म का झंडा तहरीक ने उठा लिया। ये मेरे शेख कुद्दतुल औलिया सैयदना ताहिर अलाउद्दीन अल गिलानी का एहसान। और एक मेरे वालिद गरामी, एक मेरे वालिद गरामी फरीदुल मिल्लत हुजूर डॉक्टर फरीदुद्दीन कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्होंने मेरे बचपन से लेकर मेरी उंगली पकड़कर मुझे इल्म सलूक अदब और मारिफत की राहों पे चलना सिखाया और छोटी उम्र में बार गए मुस्तफा में जाके खड़ा किया। उम्र भर जिन्होंने बचपन में मेरी जबीन को खुदा के हुजूर सजदा करना सिखाया और छोटी कुतुब से आखिरी कुतुब तक लफ्ज लफ्ज खुद पढ़ाया और अपनी सोहबत और तरबियत के फैज से इस काबिल किया कि आज ये तहरीक दुनिया में अपना फैज जारी कर सके। मेरे अब्बा जी किबला रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे, बेटे वो इल्म जिसको जमा करने के लिए मैं ना मसायद हालात में जब कुछ ना था, कभी लखनऊ 10 साल गुजारे, कभी हैदराबाद दक्कन गया, कभी कानपुर गया, कभी सहारनपुर गया, कभी दिल्ली गया, कभी रामपुर गया, फिर मैं कभी बगदाद मुद्दतों रहा, कभी शाम रहा, कभी मिस्र रहा, कभी मक्का और मदीना हरामैन रहा, 6-6 माह एक एक शेख की सोबत में गुजारे, वो सारी दुनिया का कोना कोना छान कर बेटे जो इल्म समेट कर लाया वो एक थाली में डाल के सब तुम्हारे सामने रख दिया है। इस एक चारपाई पे बैठ के सारी दुनिया की समेटी हुई खैरात बेटे तुम्हें मिल गई है, इसकी कदर करना। कदर बेटो उनको होती है जो धक्के खा खा कर नेमत वसूल करते हैं, जिन्हें आसानी से नेमतें मिल जाएं उन्हें कदर नहीं होती। तुम्हें क्या खबर कि मिनाजुल कुरान की किस सोहबत, किस मदरसा, किस मकतब, किस जामिया, किस यूनिवर्सिटी और किस तहरीक के फैज से फैजयाब हो रहे हो, जिसे बराहे रास्त फैजान मोहम्मदी से नहराया जा रहा है। मैं नहीं चाहता कि इस मिनहाजुल कुरान से उलमा सू बन के निकले, वो बच्चे आलिम बन के निकले जो दुनिया के तलबगार हों। मैं नहीं चाहता कि यहां से सगाने दुनिया बन के निकले, नहीं चाहता कि यहां से डिग्रियां लेके जाएं और उनमें अदब न हो, तवाजो न हो, अखलाक न हो, उनकी जबीनों को सजदे की लज्जत न हो, उनमें इखलास न हो, लिल्लाहियत न हो, बड़ों की तकरीम न हो, छोटों पर शफकत न हो, उनके पास मारिफत न हो, वो हमारे लिए गाली होंगे। और साफ जाहिर है इस तरह जब मैं नहीं चाहता तो हमारे आका अलैहिस्सलाम क्यों चाहेंगे कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग इल्म पढ़ के आलिम बने कि जिनकी जुबानें दोजख की आग से काटी जाएं। अरे इल्म पर मेहनत करो अदब के साथ, इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ, इबादत और बंदगी की हकीकत के साथ, अल्लाह की मोहब्बत और मारिफत के साथ, अल्लाह की कुर्बत और उसकी मारिफत के तालिब बनकर। दुनिया के लिए नहीं, बिच जाओ, खाक और मट्टी बन जाओ, नज्म में, रियाजत में, मुजाहदा में, मुशक्कत में इल्म के सारे राज पड़े हैं। जितनी रियाजत और मुशक्कत उठाओगे मेरे रफका, आज के बाद हर रफीक तालिबुल इल्म बन जाए। बोलिए क्या बनोगे? मेरे आका ने फरमाया जो आखिरी जमाने में मेरी दीन का इल्म हासिल करेंगे और मेरी अहादीस और सुन्नतों का इल्म हासिल करेंगे और लोगों तक मेरी हदीसों का इल्म पहुंचाएंगे, आका ने फरमाया वो मेरे खुलाफा होंगे, वो मेरे नायबीन होंगे। नहीं चाहते कि तुम हुजूर के नायब बनो? नहीं चाहते? बोलिए, नियाबत मोहम्मदी का शरफ चाहते हो तो हर शख्स आज से जिंदगी में
जहां तहरीक का सिपाही है वो तालिब इल्म बने, इल्म दीन का चराग, उसकी तलब का चराग अपने सीनों में जला ले। मेरी हर बहन और हर बेटी जो स्क्रीन पे देख रहा हूं, हाथ उठा के कहें तालिबुल इल्म बने। हर रात एक डेढ़ घंटा कुतुब में गुम हो जाओ, इल्म हासिल करो, यकसुई से पढ़ो और फिर जो पढ़ लो उसको अमल में ढालो। हर रोज आपका अमल थोड़ा थोड़ा संवरता चला जाए, हर रोज एक बुराई निकलती चली जाए, एक अच्छाई जिंदगी में दाखिल हो जाए। जब अगला दिन तुलू हो एक और बदी बुराई बुरी आदत निकल जाए, एक और नेकी आ जाए। अगला दिन तुलू हो एक और गफलत निकल जाए, एक और हसना और इबादत आ जाए। इस तरह थोड़ा थोड़ा बुराइयों से निजात पाते जाओ, अच्छाइयों का रंग चढ़ाते जाओ। अगर हर शख्स हमारी सोसाइटी पाकिस्तान के मुआशरे का, हमारी तहरीक का हर फर्द, हमारा हर बेटा बेटी और आका की उम्मत का हर फर्द इस तरह रफ्ता रफ्ता अपनी जिंदगी का रंग और ढंग बदलने लगे तो इंशाअल्लाह ताला वो दिन करीब है कि उम्मत मुहम्मदी मुस्तफ़वी इनकलाब से आशना हो जाएगी। हमारे मन में इनकलाब आएगा तो धरती पे भी इनकलाब आएगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।